also now we'll see try and catch. Try is used if I have an error, then it will catch one. Like you see that here I created a square matrix of 3 into 3 and one matrix where all values are 1, and this is also a square matrix 1 into 1. Okay, I mean all values will be 1 there. So if I run this, you see that first matrix is 3 into 3 and second is 5 into 5. So I cannot concatenate this both matrix together like this. Means A is there, then below I will have a B. I will get error, see? Dimension array mismatch, right? If both were of same size, then I would be, same size means if both had the same number of columns, I could concatenate that both. अगर मुझे A के नीचे B रखना है तो आई विल यूज दिस कॉलम, दिस इज फर्स्ट वन एंड दिस इज सेकेंड वन, बट इन दिस केस बोथ आर नॉट इक्वल एक्चुअली, नंबर ऑफ रोज आर नॉट इक्वल, सॉरी नंबर ऑफ कॉलम्स आर नॉट इक्वल, दैट्स वाई वी आर गेटिंग एरर, राइट? इफ आई इंस्टेड ऑफ सेमी कॉलन इफ आई यूज दिस, देन फर्स्ट मैट्रिक्स विल बी A एंड राइट साइड B विल बी कॉन्कनेटेड, बट इन दिस केस ऑल्सो वी विल गेट एरर because number of rows are different. In first one we have 3 rows and second one we have 5 rows. So see that on this we are going to use try and catch. Try this, if I get error then catch this. So in this case you see that what I am doing, B also I am creating once, right? So first of all it will try this, if it is error then it will catch this one. So let me run this. Perfect, no error, right? Because first it got the error here because it is not possible. So what I am doing here, again I am creating a square matrix for B. Now we are able to concatenate both. This is the first matrix and the 1 1 1 we choose, that is the B1. Okay. Continue. Let's say ki kuch iterations aapko skip karna hai. Let's say ki maine ek loop chalaya hai. Isme mujhe मॉड मैंने दिया हुआ है, मॉड एक्चुअली गिव्स द रिमाइंडर, ओके? तो इसमें मुझे वो पार्ट स्किप करना है जो 7 से डिवाइड हो जाए. एन इज इक्वल टू 1 2 3 4 टिल 50 इट विल रन. सो मॉड दिस इज बाय आइटरेशंस 1 2 3 वैल्यूज आर गोइंग एंड कॉमा 7 इट विल गिव मी द रिमाइंडर, राइट? सो व्हेन दिस रिमाइंडर इज 0 इट मींस इट इज डिविजिबल बाय 7, राइट? सो आई वॉन्ट टू स्किप दैट पार्ट. So whenever this condition will satisfy, that part will be skipped. And now you see not divisible by 7, not divisible by 7, right? And all the values we got, these are not divisible by 7. 7 is skipped. Then 14 is skipped from there. Then again at 7, 21 is skipped, right? So in that case, we use continue. हाँ, अगर मुझे वो ये display है. नम टू एचटीआर क्या है, क्योंकि हम एक टेक्स्ट को दूसरे टेक्स्ट से कॉन्क्रीट करना है तो हमें टेक्स्ट ही चाहिए, हम डायरेक्ट नंबर्स नहीं कर सकते. फॉर एग्जांपल लेट्स से हियर आई एम यूजिंग हाय एंड देन आई एम यूजिंग द न्यूमेरिक नंबर, आई एम गोइंग टू कॉन्क्रीट दैट एंड सी देयर इज द इशू, राइट? सो व्हाट वी कैन डू, वी कैन कन्वर्ट दिस 7 एज अ string. So there is a function num to str, perfect. So now num to str means numeric to string. Now it is also converted as a string and you see that we got high 7, right? Now in this case I want only that values which will be divisible by 7, right? So two ways we can do. I can use not equal to 0, तो जहां जहां भी इक्वल के बराबर नहीं होगा, एंड हियर आई कैन यूज डिविजिबल, एंड नाउ यू सी दिस आर वैल्यूज आर डिविजिबल बाई 7, परफेक्ट. नॉट इक्वल टू 0, क्योंकि इक्वल 0 के इक्वल नहीं है, रिमाइंडर वो सारे स्किप हो गए हैं, राइट? इसमें वन थिंग मोर हियर, ये क्या वैल्यू देगा, लॉजिकल देगा या तो 0 और 1? मीन्स अगर वो ट्रू है तो लूप कंडीशन रन होगा, फॉल्स है तो रन नहीं होगा. तो इंस्टेड ऑफ गिविंग दिस आई रिमूव लाइक दिस सिंपली, तो जहां भी वैल्यू इंस्टेड ऑफ 0 आएगा मतलब वो ट्रू है, राइट?
ये इसका जब भी रिमाइंडर कुछ भी वैल्यू अगर आता है तो मतलब वो ट्रू है और ये कंटिन्यू होता जाएगा। जैसे इसको मैं रन करूंगा सेम थिंग वी विल गेट हियर, सी मतलब कोई भी वैल्यू सारे मतलब ट्रू है तो ये एग्जीक्यूट हो जाएगा, मतलब वो स्किप हो गया। वेरी सिंपल, जो कंडीशन से जो वैल्यूज आती है तो ट्रू आएगा, फॉल्स आएगा ट्रू होगा तो ये कंडीशन एग्जीक्यूट हो जाएगा, फॉल्स होगा तो नहीं होगा। तो इसमें इससे जो भी वैल्यू आएगा जीरो आएगा तो मतलब फॉल्स, ट्रू आएगा तो मतलब वो एग्जीक्यूट है, तो ट्रू आया तो कंटिन्यू मतलब स्किप हो गया, कंटिन्यू मतलब करना, एंड एज भी जीरो आएगा इट विल बी रन, ये वो रन हो जाएगा। तो जब भी रिमाइंडर जीरो आएगा दैट विल बी डिविजिबल बाय टू। ओके अच्छा, मेरे पास ये मैंने एक बार बहुत पहले वेबिनार दिया था यहीं पे, शायद आप लोग किसी ने ज्वाइन किया होगा तो आपको याद होगा। तो ये एप्लीकेशन एक्चुअली मुझे कराना था, मैं शेयर कर दूंगा खुद करना, मैं बता देता हूँ इसमें। देखो ये प्रोडक्शन ऑफ कोल माइन है इंडिया का, ईयर वाइज भी है, एंड कुकिंग कोल, नॉन कुकिंग कोल, टोटल एंड लिग्नाइट, एंड टोटल ग्रांड टोटल इज ऑल्सो गिवेन। ओके, सो व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू डू एनालिसिस ऑफ दैट, एंड फर्दर वी हैव टू क्रिएट अ प्रिडिक्टिव मॉडल। जैसे आप ग्रैंड टोटल देखोगे अपना तो हर ईयर कोल का डिमांड बढ़ रहा है। तो अगर मैं चाहता हूँ कि 2070 तक मेरा कोल 721 मिलियन टन्स है तो 218 में कितना डिमांड होगा, समथिंग लाइक दैट। तो आपको कर्व फिटिंग आता है, यू कैन क्रिएट दैट काइंड ऑफ मॉडल्स। थोड़ा सा और मैं बता देता हूँ, ये समझ में आ गया राइट? इसमें एक ड्रॉप डाउन मेनू होता है, लेट मी ब्रेक इट एज अ सेक्शन हियर। व्हाट आई एम गोइंग टू डू हियर, मैं एक ड्रॉप डाउन लेता, एक पिछली बार मैंने स्लाइडर लिया था, इस बार आई विल गो इन इंसर्ट, आई एम गोइंग टू यूज दिस ड्रॉप डाउन लिस्ट। ओके, एंड इट इज आस्किंग लेबल मीन्स द वेरिएबल नेम एंड वॉट इज द वैल्यू वी हैव टू डिफाइन इट हियर। ओके, सो लेट से दैट, लेट मी क्लिक हियर, एड इट हियर फर्स्ट ऑफ ऑल, अगेन ड्रॉप डाउन, लेट से दैट दिस इज एक्स, दिस इज वाई, मल्टीपल आप डिफाइन कर सकते हो, और लेट से और करिस्पॉन्डिंग एक्स वाई वैल्यू, लेट से एक्स इज इक्वल टू 25 एंड वाई इज इक्वल टू 35। अब जैसे यहाँ पे ए है, अब यहाँ पे ए टाइप करूंगा, ए यहाँ से मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ, लेट से कि ए की वैल्यू मैं वाई सिलेक्ट करता हूँ तो वो क्या आएगा, 35 ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो जाएगा राइट। अगर ए की वैल्यू मैं एक्स सिलेक्ट करूंगा 25 सिलेक्ट हो जाएगा, क्योंकि मैंने यहाँ पे ड्रॉप डाउन में ऑलरेडी डिफाइन कर दिया एक्स इज 25 वाई इज 35। ये तब यूज करोगे जब आप डिफरेंट वेरिएबल्स पे कुछ आउटपुट चेक करना है। अब जैसे कोल माइन जो ये मैंने बताया था, लेट्स सी हाउ वी कैन यूज ड्रॉप डाउन हियर। ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल टू रीड दिस डेटा व्हाट कमांड आई विल यूज एज अ टेबल, रीड टेबल, रीड टेबल एंड द समरी। सो दिस इज माई टेबल एंड दिस इज द समरी ऑफ, दिस द ईयर वी डोंट रिक्वायर अबाउट ईयर राइट, कुकिंग मिनिमम कितना है, कुल मैक्सिमम एंड मीडियम, सो दिस इज इन मिलियंस टन्स। ओके, सेम फॉर द नॉन कुकिंग, दिस इज द समरी ऑफ डेट। नाउ यू सी व्हाट आई एम डूइंग, आई एम डूइंग अ बार प्लॉट। बार पता है बार प्लॉट क्या होता है? बार प्लॉट, ये ईयर हो गया, डेटा मेरा क्या है, टेबल डॉट ईयर। तो मेरा एक्स एक्सिस पे ईयर आएगा और वाई एक्सिस पे देखो मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ से या मैंने ड्रॉप डाउन लिया हुआ है एंड इस पे मैंने क्या लिखा हुआ है, लेबल्स एंड लेबल नेम्स वैल्यूज, मतलब ग्रैंड टोटल, ग्रैंड टोटल, कुकिंग कुकिंग। तो क्या होगा इस केस में, हियर वी वर डेटा डॉट, उसके बाद ये मैंने ड्रॉप डाउन से मैं क्या सिलेक्ट कर रहा हूँ, कॉलम नेम राइट, ये सॉरी यहाँ पे थे ना हम लोग, यहाँ पे है ना, यहाँ पे थे ठीक है। तो डेटा डॉट ये कॉलम नेम हम लोग सिलेक्ट कर रहे हैं, फिर उसका बार प्लॉट कर रहे हैं राइट। तो अगर मैं नॉन कुकिंग मैंने सिलेक्ट किया, जब मैं इसको रन करूंगा तो इसका बार प्लॉट आ जाएगा ईयर वाइज। अब देखिए इसका बेनिफिट ये है कि हमें बार बार उसको रीड नहीं करना राइट,
let's see that I want to select total. This is the total. Means total means this one. This one. Okay. Cooking plus non-cooking. So we don't have to type equations again. आपको कहीं represent करना हो, let's say आप कहीं I mean एक seminar कर रहे हो, so you can create this kind of things. Okay. Further, अब ये जो मैंने unlock किया, ये इसको अगर मुझे rotate करके दिखाना है, not as a horizontal, तो मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ? X tick, बस आपको X tick sign करना है, मुझे rotate करना है. तो मैं लेट से रोटेट करता हूं और 30 डिग्री इसको रोटेट कर देता हूं. एक्स टिक एंगल है ना, तो ये रोटेट हो जाएगा 30 डिग्री से. जैसे बड़ा वर्ल्ड होता है ना, तो काफी समझ में नहीं आता, तो आप उसको ऐसे रोटेट कर दो तो प्रॉपर दिखता है, राइट. पाई भी आपको पता है, पाई प्लॉट. सो यू सी दैट व्हाट आई एम डूइंग हियर, डेटा डॉट एक्सट्रैक्टिंग, दिस विल बी अ पाई प्लॉट. And second argument, and you see here what I am using num to str means this is the labels. वो pie part जो pie chart आएगा ना, उसमें labels मुझे क्या दिखाना है, ठीक है, मुझे labels क्या दिखाना है. तो अगर मैं grand total select किया table से, and यहाँ भी मेरा grand total ही होगा क्योंकि मैं grand total को as a label दिखाऊंगा, right? See, and legend, legend मतलब होता है कि color क्या दिखा रहा है. तो लीजेंड अगेन, लीजेंड जो होगा करेक्टर ही होगा, तो उसको मैंने नम टू एस टी आर से स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर लिया डेटा डॉट ईयर को. ओके, ये लोकेशन है बेस्ट आउटसाइड, मतलब इस पाई चार्ट के बाहर दिखे. वो आप नॉर्थ ईस्ट भी दे सकते हो, नॉर्थ वेस्ट भी दे सकते हो, जहां पे भी आपको लीजेंड दिखाना है. तो बेस्ट आउटसाइड मैंने सिलेक्ट किया हुआ है, तो ये कलर वाइज ये ईयर्स दिखा रहा है. अब लेट्स से अगर मैं सिलेक्ट करता हूँ टोटल, तो मुझे ये सारे जो लेबल्स हैं, इस लेबल को हमने इस ड्रॉप डाउन में डिफाइन कर दिया है. तो दिस इज टोटल, आई विल सिलेक्ट द टोटल. ये वैल्यूज एज अ स्ट्रिंग दिख रहा है, लेबल्स, राइट. इसी तरह 3D पाई है, ये पाई था, 3D में दिखाना है तो पाई 3, जिसका भी 3D दिखाना है जो सिलेक्ट करो और यहाँ पे आपको उसका 3D दिख जाएगा. ऐसे करते हैं, परफेक्ट, कोई इशू नहीं. इस टाइप से आप यूज कर सकते हो, बाद में ऐप डिजाइनिंग सीखेंगे तो वो ज्यादा इंटरेक्टिव होगा, इससे भी ज्यादा. तो आप लाइव स्क्रिप्ट पे इस टाइप के ड्रॉप डाउन आप यूज कर सकते हो. नाउ यू सी हियर आई व्हाट आई हैव डन हियर. This is the histogram. Leave this one. This is the histogram fit actually. This is the statistics. ये normal distribution में fit हो रहा है कि नहीं हो रहा है ना, hist fit बोलते हैं. Okay. फिर मैंने year से, मतलब data से year extract कर लिया और data से grand total, total demand जो है, total production मैंने extract कर लिया. Then we use the curve fitting toolbox. This one. And further from here, already we know we can generate a code as a function once we fit it. तो जो मैंने code generate किया, उसको नीचे copy paste कर दिया as a local function. ठीक? अब इस function का नाम है create fit. इस fit को मैं यहाँ पे call कर रहा हूँ. See? जब मैं इस function को call करूँगा, input arguments क्या होगा? Year और total production. और यहाँ पे मेरा क्या आएगा? Model, predictive model, right? सो टोटल नंबर ऑफ जो मेरे पास है ये प्रोडक्शन का 2070 तक का है, 18 का नहीं है, राइट. तो मैं इसको जब मैं रन कराऊंगा तो मेरा यहाँ से मॉडल आ गया. अब लेट्स से कि 2018 से 2025 तक, अच्छा सम इशू सर दे, अच्छा ये मैंने एग्जीक्यूट नहीं किया ना, नो प्रॉब्लम, इसको एग्जीक्यूट कर दिया. क्योंकि YEAR is an inbuilt function in MATLAB. Achha. That's why I have written. You can write anything which you want, but nee, not an inbuilt function. तो क्या problem है? मेरी मर्जी, मैं कुछ भी लिखूँ, right? That is a variable name, ना? And again, yesterday I told that कि जो inbuilt function है, उस नाम से आप नहीं लिखोगे. जैसे you see here,
Here is a inbuilt function in MATLAB. अच्छा जैसे मुझे मेरे पास कोई डेट है उस जैसे ये देखो ये डेज है सारे ये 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 जो डेटा दिया ना ये मिनट्स ईयर्स डेज में है इसको ईयर में कन्वर्ट करना है तो ईयर दोगे तो ईयर में कन्वर्ट हो जाएगा या आपके पास कोई डेट है उसका ईयर एक्सट्रैक्ट करना है तो ईयर कमांड से आप ईयर एक्सट्रैक्ट कर सकते हो उसमें से ठीक है सो देयर इज अ डिफरेंट थिंग सो यू सी दैट इन दिस केस व्हाट इज ईयर दैट इज 2013 एक्सट्रैक्टेड ओके देयर इज अ इनबिल्ट फंक्शन दैट्स व्हाई आई एम यूजिंग लाइक दैट ओके नाउ वंस व्हेन आई रन दिस आई विल गेट दिस फिटेड मॉडल अब मैं प्रिडिक्ट कर सकता हूँ कि 18 से लेके 2025 तक कितना डिमांड होगा और उसके अकॉर्डिंग जो भी प्रोडक्शन होगा। गुडनेस ऑफ फिट उसका जो मॉडल का आएगा दिस इज जीओएफ व्हाट इज द सम ऑफ स्क्वायर एरर आर स्क्वायर एडजस्ट आर स्क्वायर रूट मीन स्क्वायर एरर वैल्यूज दैट इज द गुडनेस ऑफ फिट ओके एंड नाउ वंस वी हैव मॉडल वी कैन प्रिडिक्ट 18 से 2025 तक कितना डिमांड होगा तो इफ वी नो द फ्यूचर देन वी कैन हैव अ बैकअप ऑफ दैट 2000 से 2005 तक स्विंग दिस इसमें 2000 से 2005 तक का कोई डेटा नहीं है तो प्रीवियस भी हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं राइट तो यू ट्राई दैट मैं शेयर कर दूंगा एक्सेल फाइल तो आप इस टाइप का मतलब एप्लीकेशन बना सकते हो मतलब ये ओवरऑल जो आप लोगों ने देखा दो दिन में उसका ये एप्लीकेशन हो गया व्हिच यू कैन डिजाइन दैट थिंग्स नाउ इमेज प्रोसेसिंग देखते हैं ना किसी ने इमेज प्रोसेसिंग पे काम किया एनी टाइम ऑन इमेज प्रोसेसिंग अच्छा इमेजेस कितने टाइप के होते हैं यानी कोई आइडिया हाँ राष्ट्र नहीं और जैसे राष्ट्र आप बोलेंगे तो वो तो VAKM कैसे उसको सेव कर रहे हैं मतलब उसका कंप्रेशन टाइप हो गया मतलब एक जनरल जो हम इमेजेस देखते हैं मतलब जैसे यही देख रहा हूँ तो मतलब देख के बता दो कि ये किस टाइप का इमेज है मतलब मेरे कहने का मतलब ये है ना जैसे मैं इसको देख के बता दूं इस टाइम मुझे पता नहीं ना कि ये रास्टर है क्या है राइट जो आप बोल रहे हो बल बल मैं देख के बता दूं थ्री टाइप्स नॉर्मल कलर इमेज ग्रे इमेज एंड ब्लैक एंड व्हाइट इमेज ओके सो ये सारे देखेंगे इमेज एक्सपोर्ट इम्पोर्ट इमेज प्रोसेसिंग फॉर लाइव वेज डिटेक्शन अगर लाइव वेज डिटेक्शन करना हाउ वी कैन डू आई थिंक आपके यहाँ इमेज एक्विजिशन टूल बॉक्स नहीं है तो आप एडवांस कैमरा इंटरफेस नहीं कर सकते बट आई थिंक वेब कैम इंटरफेस कर सकते हो इमेज सेगमेंटेशन यूजिंग कलर थ्रेशोल्डिंग एंड मॉर्फोलॉजी तो इस केस में लेट्स से कि मेरे पास इमेज है उसमें से कोई ऑब्जेक्ट मुझे सेगमेंट करना हो एक्सट्रैक्ट करना हो देन हाउ वी कैन डू इट इमेज प्रोसेसिंग फॉर अब लेट्स से कि मेरे पास एक इमेज है मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स है तो मुझे पूरा ऑब्जेक्ट्स काउंट करना है यूजिंग इमेज प्रोसेसिंग उसका एरिया भी फाइंड आउट करना है ईच ऑब्जेक्ट का एंड उसका सेंट्रॉइड कहाँ पे है इस टाइप की चीजें अगर मुझे फाइंड आउट करना हो हाउ वी कैन डू यूजिंग इमेज प्रोसेसिंग एंड ऑब्जेक्ट डिटेक्शन एंड लाइव ट्रैकिंग लाइव पे कैसे अप्लाई करेंगे सो इन दिस केस वी आर गोइंग टू यूज इमेज प्रोसेसिंग एंड कंप्यूटर विजन बोथ मैंने डिफरेंस बताया था फर्स्ट डे What is difference between computer vision and image processing? So these are some applications. तो आपके पास सारे टूल बॉक्सेस हैं और ये जो जो चाहिए इस एप्लीकेशन के लिए आप कंप्लीट डिजाइन कर सकते हो लाइक मुझे इसमें देखो अब ये ऑब्जेक्ट डिटेक्शन है मतलब ये फोटोशॉप हो गया ये मैक हो गया ये डिजनी हो गया राइट फॉर एवर 21 एनी शॉप इज देयर प्लस मुझे ट्रैकिंग भी करना है लेट से पेडेस्ट्रियन ट्रैकिंग करना हो सिर्फ या मुझे रोड को ट्रैक करना है या इस टाइप की चीजें एप्लीकेशन सो हियर इमेज प्रोसेसिंग कंप्यूटर विजन एंड डीप लर्निंग थ्री थिंग्स आर यूज दिस आर द सम एप्लीकेशंस ऑफ इमेज प्रोसेसिंग एंड डीप लर्निंग ये सारे फीचर्स हैं
ये सारे फीचर्स है जो आप इमेज प्रोसेसिंग से कर सकते हो, इमेज इनहेंसमेंट, मॉर्फोलॉजी यूजिंग मैटलैब, इमेज डिब्लरिंग, 3D विजुलाइजेशन, 3D प्रोसेसिंग, 3D और 2D सेगमेंटेशन, एज डिटेक्शन, इमेज रजिस्ट्रेशन ऑल्सो वी कैन डू. रजिस्टर मतलब लेट से कि मेरे पास दो इमेज है, मुझे मैच कराना है कि वो एग्जैक्ट कितना फीचर मैच हो रहा है दोनों इमेजेस में, या एक ऑब्जेक्ट मुझे एक इमेज में पता है और दूसरे इमेज में फाइंड आउट करना है कि वेयर इट इज, समथिंग लाइक दैट. एंड दिस आर द सम एप्स, सो वी विल सी सम एप्स फ्रॉम हियर, लाइक कलर थ्रेशोल्डर इज देयर, इमेज सेगमेंटर ऑल्सो वी विल सी हाउ टू सेगमेंट द इमेज. लाइक जैसे ये है तो लेट से कि इस केस में मुझे गार्लिक सेगमेंट करना है, बाकी को रिमूव करना है, समथिंग लाइक दैट. तो ये आई एम क्रॉप से होगा नहीं, यू कॉन्ट, इफ यू क्रॉप द इमेज स्टिल सम पार्ट कैप्सिकम इसका आ जाएगा, राइट? इफ यू हैव अ बिग इमेजेस लाइक सैटेलाइट इमेजेस, बिग इमेजेस होते हैं, तो यू कैन यूज ब्लॉक प्रॉप टू प्रोसेस ऑन बिग इमेजेस. ये क्या करेगा, ये इस इमेज को कई पार्ट में डिवाइड कर देगा. लेट्स से कि ब्लॉक प्रॉक में मैंने फिल्टर साइज 3x3 का दिया है, सो 3x3 इट विल टेक फ्रॉम हियर, एल्गोरिथम विल बी अप्लाइड, देन अगेन 3x3, अगेन 3x3, लाइक दिस इट विल अप्लाई ऑन ऑल फिल्टर्स, फिल्टर विल बी अप्लाइड ऑन एवरी पार्ट ऑफ दैट ब्लॉक्स, एंड फर्दर फाइनल आउटपुट विल बी अ टोटल, उसको समराइज करके जो भी आपका आएगा उसको फिर से कॉन्केट करके आपका फाइनल रिजल्ट आ जाएगा. These are the computer vision features, deep learning and machine learning. We use computer vision there, LiDAR and 3D point cloud processing, camera calibration, feature detection, extraction, feature matching, object tracking, motion estimation. OpenCV पे अगर आप काम कर रहे हो, that also you can interface with that. And if you have a coder, then you can generate a code also. This is a complete workflow of a computer vision. From image to vision, first thing we require to acquire images, for that we have a image acquisition toolbox. If you don't have a image acquisition, you can work on already the images which are captured, okay? Then we require to do pre-processing. Pre-processing, why we require, means some image can be blurred, so we have to enhance the image so it will be visible. So once the image is visible, image is ready, we do a feature extraction, feature matching. Now depends that what algorithm are you going to use, stabilization, mosaicing, targeting, tracking, or classification using machine learning or deep learning or MATLAB. So all these tools you have, so further you can classify that image. This is a complete computer vision workflow for image. So as I told, what is pixel here? Pixels are the building blocks of an image. In other words, a pixel is the smallest possible image that can be depicted on your screen. मतलब जो सबसे छोटा पार्ट है इमेज का उसको पिक्सल बोलते हैं, ठीक है? और जो ये दिस इमेज इज अ ब्लैक एंड व्हाइट इमेज और बाइनरी इमेज, दिस इज द कलर इमेज. इन कलर इमेज जिसे कलर इमेज थ्री कलर से मिलके बना होता है, दैट इज रेड, ग्रीन एंड ब्लू, ओके? तो रेड की इंटेंसिटी, ग्रीन की इंटेंसिटी और ब्लू की इंटेंसिटी जब आप मिक्स करोगे, इट विल लुक लाइक एज अ कलर, ओके? एक पिक्सल इंटेंसिटी को असाइन करने के लिए 8 बिट्स चाहिए होता है, जो जनरल आप इमेज कैप्चर करते हो, 8 बिट्स टू असाइन वन पिक्सल इंटेंसिटी, ओके? तो एक पिक्सल इंटेंसिटी को असाइन करने के लिए 8 बिट्स चाहिए होगा, तो कितने नंबर ऑफ हम इंटेंसिटी असाइन कर सकते हैं? 2 to the power 8, ओके? अब इसी तरह ग्रीन वाले इंटेंसिटी को भी और ब्लू वाले इंटेंसिटी को भी, तो टोटल नंबर ऑफ कलर्स कितने बना सकते हो? एनी आइडिया? एक पिक्सल इंटेंसिटी को असाइन करने के लिए 8 बिट यूजिंग रेड, ग्रीन एंड ब्लू इंटेंसिटी, हाउ मेनी कलर्स वी कैन मेक? 2 to the power 8 into 2 to the power 8 into 2 to the power 8. जैसे आप स्मार्ट टीवी परचेस करते हैं तो उसमें लिखा होता है 2K कलर, अभी 4K भी आ गया, तो 2K कलर मतलब 2000 कलर ही आप देख सकते हो, मतलब टोटल कलर देख नहीं सकते. 2 to the power 8 into 2 to, ऐसा कोई मतलब अभी टीवी ऐसा आया नहीं, ऐसा स्क्रीन आया नहीं अभी, तो जिसे अभी लेटेस्ट 4K आया है, तो मैक्सिमम 4K ही कलर आप देख सकते हैं, लेकिन कलर कितना बना सकते हैं, हाउ मेनी कलर्स? 2 to the power 8 into 2 to the power 8 into 2 to the power 8 कलर्स.
So this is the color image. This is the gray image. In color image, we will have three matrices, one for red, green and blue. Okay. जिसे जिसे आप आइकॉन इमेजेस जो आप आइकॉन आई मीन जो ये शॉर्टकट आप सेव करते हो दिस काइंड ऑफ आइकॉन्स जस्ट वन मिनट दिस थिंग्स और इफ यू लेट्स से इफ यू हैव एनी इमेज लाइक दिस तो यहाँ पे जो ओल्डर वर्जन ऑफ विंडोज रहता है तो उस पर दिखाता था ऐसे करके फोटो डॉट जेपीजी 3:70x4:50 तो वो क्या है वो मैट्रिक्स साइज है उसका कलर इमेज का कलर इमेज होगा तो तीन मैट्रिक्स हो गए एंड ग्रे स्केल इमेज होता है ये ग्रे इमेज बोलते हैं या इंटेंसिटी इमेज बोलते हैं इसमें एक ही मैट्रिक्स होगा जिसमें उसका ग्रे होता है जस्ट ग्रे वैल्यू होगा तो ग्रे वैल्यू ऑल्सो लाई बिटवीन 0 to 255 एंड मैक्सिमम वैल्यू इज 255 मिनिमम इज 0 256 रिप्रेजेंटेशन वी कैन डू टोटल 2 to the power 8 256 0 to 255 बाइनरी में 0 या 1 क्योंकि ये तो ब्लैक एंड व्हाइट है 1 को मैं व्हाइट कर दूंगा और 0 को 1 तो जितना कम से कम मेमोरी सेव हो उतना बेटर है तो इसलिए बाइनरी में 8 बिट्स इंस्टेड ऑफ यूजिंग 8 बिट हम बाइनरी यूज कर सकते हैं 0 फॉर ब्लैक 1 फॉर व्हाइट हम चाहे तो इस कलर इमेज को 32 बिट में भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं 8+8+8 जो भी आएगा 24 बिट्स बट वी डोंट यूज 24 बिट्स बिकॉज इट विल टेक अलॉट मेमोरी तो उसको हमने स्प्लिट कर दिया 8 बिट 8 बिट 8 बिट ओके लेट्स सी वट एवर आई एम टॉकिंग एंड लेट्स डू दिस काइंड ऑफ एनालिसिस इन MATLAB लेट्स ट्राई दिस सो आई एम स्विचिंग हियर इन MATLAB So first of all, I am going to read one image. जो भी इनबिल्ट फंक्शन होगा आपके इमेज में आई मीन सॉरी MATLAB में उसको रीड कैसे करोगे जैसे ये मैंने ये सिंगल कोट यूज किया जैसे मैंने ए टाइप किया मैं टैब प्रेस करूंगा तो जितने भी इमेजेस होंगे इस MATLAB में इट विल बी शोन हियर ओके सो दिस आर द इनबिल्ट इमेज हो सकता है कि आपके इमेजेस इस करेंट डायरेक्टरी में ना हो किसी और डायरेक्टरी में हो तो इनसाइड द आई एम रीड यू हैव टू प्रोवाइड द फुल पाथ ऑफ दैट इमेज टू रीड दैट इमेज ओके इफ यू हैव इन दिस करेंट डायरेक्टरी नो इशू इफ योर इमेजेस आर इनबिल्ट इन MATLAB व्हेन यू इंस्टॉल ऑलरेडी दैट सिंपल्स विल बी इंस्टॉल्ड एज वेल सो यू डोंट रिक्वायर टू गिव अ फुल पाथ फॉर दैट So I am going to read one image. So what I am going to do, I am going to use the live script here. So first of all, here I am going to read an image. So to read that image, we use imread. One image I am going to read that is papers.png, okay? So I don't want to display data. So I use semicolon. Just I am going to give command whose im. So it will tell me the dimension of that image. So you see that in this case, three channels are there, 384 of 512 of our red, green and blue. That's why it is written here into three. It means this is a color image. So if I want to see this image, just simply IM show IM. IM read and IM show. So when I run this and I can see this image that is here, okay? let's extract the red, green and blue part of that term. So what I am going to do here, red, green and blue matrix मुझे extract करना उसमें से तो मुझे सारे rows चाहिए तो colon use करते हैं सारा rows चाहिए होता है remember इस case में सारा column भी चाहिए और red part first matrix होगा तो one So that is a red intensity. इसी तरह green pixel intensity we can extract. Let me copy paste all there. So this is the green one. Here we will get the green intensity matrix. So let's say denote as a green and green wala secant matrix होगा. Two and this is third one. Now I am going to plot this, show, visualize this image.
तो हम क्या कर सकते हैं ना, हम सब प्लॉट्स भी बना सकते हैं। अभी हम लोग जो देख रहे थे वो सिंगल फिगर पे ही सारा प्लॉट कर रहे थे। सिंगल फिगर में सब प्लॉट्स कैसे बनाते हैं? तो सबसे पहले आपको ये डिफाइन करना होगा कि कितने फिगर चाहिए अलग अलग सब प्लॉट के, है ना। तो इस केस में मुझे चार फिगर चाहिए, ओरिजिनल इमेज और ये रेड ग्रीन और ये ब्लू वाला, दैट्स ब्लू विच वी आर गोइंग टू रिप्रेजेंट हियर। ओके, रेड ग्रीन एंड ब्लू। सो इस तो फर्स्ट स्टेप होगा सब प्लॉट क्रिएट करने के लिए, सब प्लॉट। इसके बाद उस सब प्लॉट को, उस इमेज को ग्राफ में, आई मीन फिगर पे कैसे रिप्रेजेंट करोगे? तो चार इमेज है तो आप फोर रोज एक कॉलम ले सकते हो, एक रोज फोर कॉलम और टू रोज टू कॉलम्स। आई एम गोइंग टू टेक टू रोज एंड टू कॉलम्स फॉर फोर इमेजेस। एंड लास्ट इनपुट आर्गुमेंट्स विल बी अ इंडेक्स, कौन से इंडेक्स पे कौन सा प्लॉट करना है। तो इंडेक्सिंग पता है मैट्रिक्स वगैरह में कैसे करते हैं। सो लेट्स से दैट फर्स्ट इमेज आई एम गोइंग टू शो ओरिजिनल वन, दैट इज द कलर इमेज, सॉरी जाइए। ओके, आई एम गोइंग टू गिव अ टाइटल फॉर दैट, आई एम गोइंग टू राइट दिस इज कलर इमेज। नाउ इट दिस विल बी प्लॉटेड एट इंडेक्स नंबर वन। नाउ एट इंडेक्स नंबर टू सब प्लॉट अगेन आई विल राइट, ये लास्ट के ये दो वैल्यू चेंज नहीं होंगे, ये हमने डिफाइन कर दिया कि इतने मुझे सब प्लॉट चाहिए और इसका कॉन्फ़िगरेशन ऐसा होगा 2 × 2 का। नाउ एट इंडेक्स नंबर टू लास्ट वाला ये चेंज होगा बस इंडेक्स। ओके, सो व्हाट आई एम गोइंग टू डू, जस्ट आई विल कॉपी एंड मॉडिफाई। सो इन दिस केस आई एम गोइंग टू प्लॉट हियर रेड वन, रेड मैट्रिक्स। ओके, एंड टाइटल विल बी रेड इंटेंसिटी। सो ओके, एंड अगेन एट इंडेक्स नंबर थ्री। सो व्हाट आई एम गोइंग टू डू, ये मैं पूरा कॉपी करता हूँ और दोबारा इसको पेस्ट कर देता हूँ नीचे। सो एट इंडेक्स नंबर थ्री राइट नाउ एंड ग्रीन पार्ट, राइट, रेड हो गया ग्रीन पार्ट। एंड टाइटल लेट्स मी राइट हियर एज अ ग्रीन इंटेंसिटी, टाइटल ऑलवेज इट विल बी एज अ करेक्टर, सो दैट्स वाई आई एम यूजिंग सिंगल कोट, और यू कैन यूज डबल कोट एज वेल। अगेन आई एम गोइंग टू पेस्ट दिस एंड द लास्ट इंडेक्स, दैट्स अ ब्लू वन, एंड आई एम शो ब्लू एंड इंस्टेड ऑफ रेड आई विल राइट ब्लू। ओके, नाउ वी हैव दिस। सो व्हेन आई एग्जीक्यूट, सी व्हाट आई हैव डन, जस्ट सिंपल से मैंने स्टार्ट किया और कॉपी पेस्ट करके सारा प्लॉट कर दिया, राइट। अब जब मैं इतना बड़ा एल्गोरिथम, व्हेन यू डेवलप मोर बिग देन इट विल बी मोर कॉम्प्लिकेटेड। ओके, सम इश्यूज देयर बिकॉज दिस इज इंडेक्स नंबर फोर नॉट बी। आई एम गोइंग टू रन दिस अगेन। Now you see that here we have four in a single figure, four subplots, right? In this case, this is at index number one. इसमें इंडेक्स ऐसे चलेगा, ऐसे ऐसे, कलर रेड ग्रीन एंड ब्लू। सर वो सब प्लॉट में जो टू टू के नंबर ये नंबर ऑफ रोज नंबर ऑफ कॉलम्स। सो सी इस केस में कितने नंबर ऑफ रोज है, टू है, और नंबर ऑफ कॉलम्स भी टू है। अगर मुझे रोज चार करने हैं तो मैं क्या करूंगा, फोर रोज, मेरे पास फोर ही फोर इमेज है बस ना, तो अगर रोज चार हो गए तो कॉलम एक ही होगा, तो मैं इसको रिप्लेस कर दूंगा, ये हो जाएगा फोर और ये कॉलम वन हो जाएगा, ये फोर, ये वन, ये फोर और ये वन। तो इस केस में एक क्या आएगा, सिंगल कॉलम आ गया विथ फोर रोज, राइट। यू कैन अनडॉक दिस ऑल्सो, ऐसे ये कलर हो गया। तो कहीं ऐसा क्वेश्चन तो नहीं कि ये रेड क्यों है, रेड क्यों नहीं दिख रहा, ग्रीन ग्रीन क्यों नहीं दिख रहा, एनी एनी डाउट? ब्लू नहीं दिख रहा, ग्रीन नहीं दिख रहा, क्यों दिखेगा वो कलर, क्यों दिखेगा, बिकॉज दैट इज अ सिंगल मैट्रिक्स ना।
single matrix is always intensity. What it is showing? It is showing a rate intensity value. It is the intensity only, not a rate. If it shows red, it means वो color है. मतलब उसमें तीन matrix है, red, green and blue. तो कभी भी नहीं दिखेगा red. So first is the full color image and this is the red intensity value, green intensity and blue intensity we have plotted. और मैंने आपको बताया था कि ये unsigned integer images generally unsigned integer 8 में होते हैं. तो see classes are UINT 8 means unsigned integer 8, 8 bits. मैं इसको एज इट इज कर देता हूँ. तो इसमें इमेज काफी छोटा दिख रहा है, राइट? नाउ लेट मी क्लियर ऑल आउटपुट एग्जीक्यूट परफेक्ट. सो दिस इज अबाउट द सब प्लॉट. ओके नाउ जिसे मैं ये अनडॉक करूंगा, यहाँ से इसको एक बार अनडॉक करता हूँ. दिस इज अनडॉक इमेज. लेट्स से दैट आई वांट टू सी द पिक्सल इंटेंसिटी वैल्यू ऑन सम पोजीशन. लेट्स से एट रेड पॉइंट. सो इन दिस केस व्हेन आई क्लिक्ड, दिस इज द एक्स वाई कोऑर्डिनेट, एक्स वाई, एंड व्हाट इज द रेड इंटेंसिटी, ग्रीन इंटेंसिटी एंड ब्लू इंटेंसिटी. सो यू सी दैट रेड की इंटेंसिटी वैल्यू ज्यादा है क्योंकि ये ज्यादा रेड दिख रहा है, राइट? लेट्स क्लिक हियर. Here you see 252 252 252 252. मतलब अगर परफेक्ट 255 255 255 हो गया तो वो परफेक्ट वाइट हो जाएगा. ओके इधर मूव करते हैं. ये मेरे पास लेट से यहाँ पे मूव करता हूँ कहीं. तो ये क्या है? ये इंटेंसिटी वैल्यू है. सिर्फ एक्स वाई कोऑर्डिनेट हो गया और ये सिंगल वैल्यू दिख रहा है, ये जो 160 करके है ना. ये सिंगल मैट्रिक्स है. सी हियर, इफ आई गो हियर अगेन और मैं यहाँ पे सिंपल हुज कमांड दूंगा, सो यू कैन सी द मैट्रिक्स साइज ऑफ दिस. सो इन राइट साइड यू सी हियर बी में कितना है, एक ही मैट्रिक्स है 384 × 512 का. ग्रीन का भी एक ही मैट्रिक्स. आई एम इज द कलर इमेज, थ्री मैट्रिसेस आर देयर एंड इन रेड वन टू मैट्रिसेस ओनली. ओके लोकेशन अगर कहीं और है तो उसका एड्रेस कैसे, बैक स्लैश से देना है? नहीं, एड्रेस समझा नहीं. जैसे ये क्लिक किया तो मतलब एड्रेस क्या? नहीं, अगर डी ड्राइव में रखूं किसी और लोके पाथ, वो फुल पाथ देना होगा. ये पाथ देते वक्त तो बैक स्लैश ले नहीं रहा है. अरे ये सीसी हियर सीडी, इट दिस बैक स्लैश इज देयर ना, इट इज टेकिंग. अच्छा एक चीज और इसमें कोई फोल्डर नहीं है. मैं काम करता हूँ, मैं यहाँ पे जाता हूँ. यू सी दैट कि ये सारे सब फोल्डर्स हैं इसमें और ये करेंट डायरेक्टरी है. लेट्स से कि मेरे सारे इमेजेस कंप्यूटर विजन में है. लेट्स से कि सारे इमेजेस इसमें है. तो जब मैं इस इमेज को यहाँ पे कॉल करूँगा डायरेक्ट इमेज नेम से तो वो एग्जीक्यूट नहीं होगा क्योंकि उस फोल्डर में पड़ा है. तो या तो आप फुल पाथ दोगे या तो आप क्या करोगे, इसको राइट क्लिक करोगे, एड टू पाथ, सिलेक्ट फोल्डर्स एंड सिलेक्ट फोल्डर्स एंड सब फोल्डर्स ऑल्सो. मतलब फोल्डर्स, इस फोल्डर के अंदर जितने इमेजेस हैं उसको भी उसके डायरेक्टरी में ऐड कर दिया, उसके अंदर के सब फोल्डर्स हैं और उसमें भी कोई फाइल एंड इमेजेस है वो भी ऐड हो जाएगा. तो आप डायरेक्टली नाम दे के ही कॉल कर सकते हो. ऑलवेज यूज दिस अगर इसमें इमेजेस है तो. ठीक है, तो वी हैव ऑल दिस इमेजेस. ओके सो नेक्स्ट वन थिंग मोर आई वॉन्टेड टू शो यू, IM tool and I am providing here color image. IM tool. What is this? Here you see in the left side XY coordinate and RGB value. Now you see if I move my cursor, you can see XY coordinate and what is the red, green and blue pixel intensity value in this. ओके एंड वन थिंग मोर, जो इमेज का कोऑर्डिनेट सेंटर है वो यहां से स्टार्ट होता है. दिस इज द 0 0. ओके सो व्हेन आई गो बिलो यू विल सी दैट वाई एक्सिस इज इंक्रीजिंग, राइट? एंड इफ आई गो हॉरिजॉन्टली लाइक दिस देन एक्स एक्सिस विल इंक्रीज. द 0 0 पॉइंट इज हियर. ओके नाउ वन थिंग मोर, मुझे इस ये जो गार्लिक है इसका डिस्टेंस फाइंड आउट करना है कि दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या है. सो देयर इज अ स्केल हियर
just select this scale and draw the line. This is the graphical way to find out the distance. Otherwise, we will see later. Okay, we got the distance. So distance find out करने के लिए मुझे ये point पता होना चाहिए और ये. So I want that to know that point as well. I will select this and export to workspace. When I do this, point one we have, point two we have, and the distance as output. So you see, if I run this one, and here. Point one xy coordinate, sorry, point one xy coordinate and point two xy coordinate. जब आपके पास दो पॉइंट आ गए तो आप डिस्टेंस निकाल सकते हो स्क्वायर रूट लेकर के x1 माइनस x2 का होल स्क्वायर प्लस y1 माइनस y2 होल स्क्वायर, राइट? या सिंपल कमांड है MATLAB में डिस्टेंस फाइंड आउट करना है तो डिस्टेंस यूज करो आप इसमें और उस दोनों पॉइंट को इनसाइड दे दो आप, तो वो डिस्टेंस अपने आप फाइंड आउट कर लेगा. Okay, so we have this. This is the graphical way to find out the distance between two objects. And one thing more here. Let me break it as a section. Section break. Okay. What I am going to do, I am going to plot a histogram of that intensity value. So ये इसमें ये green है, ये red है, ये green है, blue है. Red का histogram मुझे plot करना है. IM hist. I will let you know what it means actually. IM hist of R. First of all, what I am going to do, close all images which I have. Okay, all are close. So IM hist of this red one. Once I will run this IM hist. एक मिनट. All out. अगर ऐसा आया ना, जैसे मैंने इसको रन कराया और इसको मैंने रन कराया, ये देख रहे हो आप, इसी में आ रहा है, राइट? इशू है. तो इस टाइप के इश्यूज अगर आप फेस करते हो, ये जैसे आया था ना नीचे वाला, इसी में आ रहा है, इसमें नहीं आना चाहिए, अलग से आना चाहिए. तो इस टाइप की चीज़ें अगर आप फेस करते हो ना, तो इसके नीचे ना एक फिगर कमांड दे दिया करो, तो न्यू फिगर में आएगा. ओके, सो लेट मी क्लियर ऑल आउटपुट अगेन. आई एम गोइंग टू रन दिस एंड फिगर, सो इट विल बी इन अ न्यू फिगर. सी, दिस इज द हिस्टोग्राम ऑफ दैट रेड इंटेंसिटी. व्हाट इट सेज, जो एक्स एक्सिस पे है वो पिक्सल इंटेंसिटी वैल्यूज है एंड वाई एक्सिस पे नंबर ऑफ पिक्सल्स है. तो इट इज अ हिस्टोग्राम ऑफ दैट. एंड व्हेन आई अनडॉक दिस, लेट मी शो यू समथिंग मोर. अब जैसे मैं किसी पॉइंट पे क्लिक करता हूँ, लेट से कि मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, टाइम ले रहा है, ये क्या बता रहा है कि देयर आर 32,027 पिक्सल्स हुज पिक्सल इंटेंसिटी वैल्यू इज 74. ओके, और कोई भी इमेज ब्लर जो दिखता है, आई मीन नॉट क्लियर, उसका ब्राइटनेस कम दिखता है, उसका रीजन है कि ये जो देख रहे हो आप डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पिक्सल्स, इट इज नॉट यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड. It is some kind of normal distribution. If it is uniformly distributed, then image quality will enhance. Okay, so in this case, let me see how that image looks like. So again, here I will give figure. I am show that red part. So this is the image which I have. This is the image and this is the histogram of that. I am going to distribute uniformly in a single line command, and then we will see that how that image will looks like. So I am going to do a section break.
मैं इसको आरआर में सेव कर देता हूँ. देर इज वन फंक्शन इन मैटलैब, हिस्ट इक्यू, हिस्टोग्राम इक्वलाइजेशन. हिस्ट इक्यू ऑफ आर, आफ्टर हिस्टोग्राम इक्वलाइजेशन व्हाट आई एम गोइंग टू डू, आई एम हिस्ट टू चेक द हिस्टोग्राम अगेन एंड ऑल्सो आई एम शो टू चेक द इनहेंस इमेज. हिस्ट क्यू मतलब ये ओल्ड, उसका हिस्टोग्राम इक्वलाइजेशन किया देन उसका हिस्टोग्राम प्लॉट किया. तो यू सी हियर प्रीवियस वन वाज, दिस इज द नाउ, अब ये यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड हो गया. पहले कैसा था? ऐसा था. अब नाउ यू सी दिस इज द ओल्ड वन एंड दिस इज द इनहेंस वन. डिफरेंस दिख रहा है, इसमें ब्राइटनेस थोड़ा कम है, इसमें ब्राइटनेस बढ़ गया. ठीक है, ये ओल्ड वन है एंड दिस इज द न्यू वन. दिस इज द न्यू वन आफ्टर हिस्टोग्राम इक्वलाइजेशन एंड दिस इज द ओल्ड वन. डिफरेंस दिख रहा होगा आपको. ओके, समबडी इज आस्किंग व्हाट इज द यूनिट ऑफ द डिस्टेंस वी मेजर्ड. So this is a unitless, there is no unit, because when we, this image is captured as a unitless, I mean there is no unit. It is not in a centimeter, it is not in a kilometer, it is not in a meter. So to find out the exact unit of that, it depends on your camera. In camera there is some kind of scaling is written, that if distance in this image is this, then it will be 3 centimeter or 4 centimeter or 5 centimeter. तो हम स्केलिंग कर सकते हैं ना, एक सेंटीमीटर में इतना यूनिट है तो 10 सेंटीमीटर में कितना होगा, या इतने यूनिट में इतना सेंटीमीटर है तो इतने यूनिट में कितना सेंटीमीटर होगा. तो वी हैव टू डू सम काइंड ऑफ स्केलिंग टू फाइंड आउट द एग्जैक्ट डिस्टेंस फ्रॉम देयर. जैसे इमेज प्रोसेसिंग यूज करके काफ़ी जगह यूज होता है, जैसे अभी नासा ने यूज किया था काफ़ी पहले, फोर अराउंड 5-6 ईयर्स हो गया, टू फाइंड आउट द डिस्टेंस बिटवीन अदर सैटेलाइट, अर्थ से एक सैटेलाइट का डिस्टेंस उन्होंने फाइंड आउट किया था यूजिंग इमेज प्रोसेसिंग. तो ये इसमें ये यूनिटलेस है ना, मुझे पता ही नहीं है सेंटीमीटर में किस में, दिस इज यूनिटलेस. ये करता क्या है ये, मतलब फिर ये यूनिटलेस है तो वो है क्या, जो काउंट आ रहा है वो है क्या. This is a question ना actually, that वो है क्या actually. So जैसे मैं यहाँ पे ये command use किया था IM tool, तो मैं बताता हूँ ये है क्या. जैसे मुझे distance find out करना था तो मैंने ऐसे इसको plot किया था. तो basically यहाँ पे जो इसका एक्स वाई कोआर्डिनेट है और इसका एक्स वाई कोआर्डिनेट होगा, उसका distance हमने निकाला है. This the that एक्स वाई कोआर्डिनेट वी डोंट नो, दैट इज अ सिंपल रिप्रेजेंटेशन. सो जब आप इमेज कैप्चर करोगे, यू हैव सच काइंड ऑफ कैमरा, सो देयर इज स्केलिंग विल बी गिवन. तो उससे आप स्केल करके ओरिजिनल डिस्टेंस फाइंड आउट कर सकते हो. ओके, लेट मी क्लोज. थोड़ा सा और एडवांस चलते हैं. So close all, so all figure will be closed. Okay, here I am. So we have this image. Now how to convert color image as a gray form. So I'm going to do a section break here. Convert any image in a gray form. So there is a function RGB to gray and the color image. So this image will be converted as a gray form. See, I am show ZRY. So see here, this is the gray. Okay, जो color image है ये उसका gray form है. Let's convert that image in a binary, means black and white. So there is a one function I am binarize of this gray image. I am show BW. So if I give this command, it will convert as a black and white. See,
इसमें एक क्वेश्चन आ गया ना कि भाई कैसे वो किसको ब्लैक कैसे कर रहा है, किसको व्हाइट कैसे कर रहा है ना, क्वेश्चन तो आ सकता है ना। तो इसमें ये ऑप्टिमाइज खुद मैटलैब करता है। फर्स्ट थिंग, आप इसमें थ्रेशोल्ड वैल्यू दे सकते हो कि इसके इससे जैसे जैसे मैंने 0.6 एक थ्रेशोल्ड वैल्यू दे दिया तो 60% जो है ब्लैक हो जाएगा, 40% व्हाइट हो जाएगा, ऐसा करके स्केलिंग हो जाती है। पिक्सल इंटेंसिटी 0 to 255 स्केलिंग हो जाएगी 0 to 1 के बीच में, उसके अकॉर्डिंग वो ब्लैक एंड व्हाइट हो जाता है। गार्लिक को व्हाइट कर दिया। हाँ, तो गार्लिक व्हाइट ही है। तो जो नहीं, वही तो मैं कह रहा हूँ, जब ये फंक्शन है ना जिसे इसके हेल्प में जाओ आप, तो इसमें कॉमा देके आप स्केलिंग दे सकते हो ना। सी हियर, ये टी है ना, ये थ्रेशोल्ड वैल्यू है। तो जिसे मैं यहाँ पे जाऊंगा टी, ये सी यू टी, टी इज अ न्यूमेरिक स्केलर, आई एम इन टर्म्स ऑफ ग्लोबल इमेज थ्रेशोल्ड यूजिंग ग्रे थ्रोस। अब इसमें ये ग्रे थ्रेश कमांड होता है, ग्रे थ्रेश्ड हो गया ना तो ऑटोमेटिक मैटलैब बता देगा कि इतना आप थ्रेशोल्ड वैल्यू रखो। ग्रे थ्रेश के अंदर ये बाइनरी इमेज का आप नाम दे दोगे GRY का, तो वही काम करता है। तो आप थ्रेशोल्ड वैल्यू वहां पे आप डिफाइन कर सकते हो, ये ग्रे थ्रेश, ये सी ग्रे थ्रेश, एंड यहाँ पे इमेज नाम देना है। थ्रेशोल्ड वैल्यू आ जाएगा ऐसे ऐसे ऐसे, जैसे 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 यहाँ पे मैंने एक कमांड दिया ग्रे थ्रेश, ओके ग्रे थ्रेश, और इसमें मैंने ये GRY जो जो ग्रे स्केल इमेज है, ठीक है। जब मैं इसको रन कराऊंगा तो ये सी ये 0.3961 आ गया, राइट। तो 0.36191 जो मतलब 39% अराउंड व्हाइट रहेगा और रिमेनिंग ब्लैक हो जाएगा, इसका मतलब ये हो गया। तो ये जो मेरा ग्रे थ्रेश वैल्यू आया ये 0.3961, तो बाइनरी में कन्वर्ट करते समय मैं इसको प्रोवाइड करवा दूंगा 0.3961। See? ये आ गया, तो थोड़ा सा व्हाइटनेस और बढ़ गया उसमें। ब्लैक एंड व्हाइट है, या तो व्हाइट दिखेगा या तो ब्लैक दिखेगा, है ना। और ये जो मैट्रिक्स है दैट इज BW, आई सेव दैट ब्लैक एंड व्हाइट इमेज एज अ BW, एट इज इट विल बी अ लॉजिकल 0 और 1। सी 0 है और जहां पे व्हाइट होगा वहां पे 1 होगा, so some places there will be 1 as well, see यहाँ पे 1 है। जिसे आपको अपना इमेज बनाना है, एक सिंपल सा मैं एक क्या काम करता हूँ, एक A is equal to 1s का 10 का स्क्वायर मैट्रिक्स क्रिएट करता हूँ, ठीक है। फिर मैं क्या करता हूँ, इसी A में लेट से दैट 5 से ले करके 10 रोज और 5 से लेके 10 कॉलम्स को 0 कर देता हूं, परफेक्ट है। ये 1s 10 × 10 हो गया, 5 से 10 रोज 5 से 10 कॉलम के वैल्यूज को मैं 0 कर देता हूं, है ना। तो ये 0 हो जाएगा और सी दिस इमेज, ये छोटा सा दिख रहा है, जो पार्ट मैंने 0 कर दिया था वो ब्लैक दिख रहा है, बाकी व्हाइट दिख रहा है ना। कभी कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हो। ये बेसिक प्रोसेसिंग हो गया इमेज का, मतलब बाइनरी में कन्वर्ट करना, ग्रे में कन्वर्ट करना, इमेज को इनहेंस करना, है ना। वी कैन क्रॉप दैट ऑल्सो, एंड somebody is asking can we crop two images and join two images. So if you have to crop that image, let me tell you the function, just explore that function. There is a one function that is called imcrop. So in imcrop what you have to provide here, see one example here. एक तो ये है जिसे आप IM crop दोगे इमेज पे, ये इस टाइप से एक रेक्टेंगल आ जाएगा, इसको इंक्रीज या डिक्रीज करके आप क्रॉप कर सकते हो। अदर वे जैसे इसमें आप क्या प्रोवाइड करवा सकते हो, ये मतलब ये मेरा XY कोऑर्डिनेट हो गया, वहां से कितना वेट और कितना हाइट का क्रॉप करना है। सो IM क्रॉप
एक स्वाइप पॉइंट हो गया, मतलब जहां से क्रॉप स्टार्ट होगा वहां से मुझे पॉइंट पता चल गया और विथ और हाइट पता चल जाएगा तो क्रॉप कर लेंगे। तो दिस इज आईएम क्रॉप, वी कैन यूज इट टू कंबाइन दैट इमेज। कैट कमांड इज देयर, जैसे जैसे मैंने वो इमेज को एक्सट्रैक्ट किया था अभी, ज्वाइन टू इमेजेस मीन्स डिपेंड्स, ज्वाइन करना है तो स्क्वायर ब्रैकेट में कॉनकेट यूज करेंगे, बट द रिक्वायरमेंट इज दैट डायमेंशन दोनों का सेम होना चाहिए। जैसे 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 ये इमेज है, लेट से कि मुझे दो इमेज है, आई एम दोनों को मैं ज्वाइन करता हूँ, देर इज टू थिंग कंबाइंड एंड ज्वाइन। सो यू आस्क मी टू ज्वाइन दैट, सो वी कैन ज्वाइन इट, लेट से ए इज इक्वल टू, तो इसी सेम इमेज को मैं ज्वाइन कर देता हूँ ये ऐसे, ठीक है। तो इस केस में एक इमेज लेफ्ट साइड में होगा और दूसरा राइट साइड में ज्वाइन हो जाएगा। फॉर कॉन्केट वी यूज दिस, चूंकि दोनों का सेम साइज है राइट, सो इट विल बी ज्वाइंड ए ए। सो ये सिंपल मैथ है इसमें, एंड यू सी दैट, एक मिनट, दिस इज ज्वाइंड इमेज। अब मुझे इस इमेज को नीचे ज्वाइन करना है, तो मैं यहाँ पे ऐसे यूज कर लूंगा, ठीक है, और नीचे ज्वाइन हो गया। या मुझे कुछ ऐसा करना है, आई एम एंड यहाँ पे भी एक आई एम, ठीक है, मतलब ये स्टार्ट है, ये एंड है, तो आप ऐसे भी लिख सकते हो स्क्वायर ब्रैकेट में, मतलब रिमेनिंग आप नीचे भी लिख सकते हो। See, this is the joint one. Intensity वही, अरे कलर तभी दिखेगा जब रेड ग्रीन एंड ब्लू तीनों तो एक साथ ज्वाइंट होगा, कंबाइंड उसी में ग्रे ब्लैक एंड व्हाइट में ही वो लाइट या डार्कर शेड्स आ रहे हैं। हाँ तो वो इंटेंसिटी बता रहा है ना, रेड ग्रीन ब्लू का कलर क्यों दिखेगा, मैंने बोला था कलर तभी दिखेगा जब रेड ग्रीन एंड ब्लू तो एक साथ हो रहेंगे तब। हाँ, अगर हम एक सिंगल उसकी इंटेंसिटी दिखाता है बस, तो क्या है जैसे जैसे ये आपका, जैसे आप कह रहे हो ना कि रेड ग्रीन ब्लू कलर नहीं दिख रहा है, अब हम कंबाइन करते हैं, इंस्टेड ऑफ ज्वाइनिंग हाउ टू कंबाइन। सो जैसे ये सेक्शन ब्रेक करते हैं, तो एक मैं बीबी के नाम, बीबी नाम दे दिया मैंने एज अ वेरिएबल, सो वी यूज द कैट कमांड, मतलब इस्ट कंबाइंड, दिस इज द कंबाइंड ऑफ रेड ग्रीन एंड ब्लू, थ्री इज रिटन मीन थ्री मैट्रिक्स आर देयर राइट। कैट कितने मैट्रिक्स को कंबाइन करना है, थ्री आर जी एंड बी, रेड ग्रीन एंड ब्लू। एंड फर्दर इफ आई सी दिस इमेज, आई एम शो दिस सेम इमेज, यही दिखेगा, मतलब सिंगल इमेज। सी अगर सिर्फ इसको मैं कंबाइन करता हूं, R, R and R, ये आ गया, तो ये यही दिखेगा ना, मतलब जहां पे जीरो जहां पे वन है तो ये कलर इमेज, बट ये कलर इमेज में ग्रे दिख रहा है। अब जैसे यहाँ पे एक R की जगह मैं B ले लू, हाँ मतलब जहां पे जीरो है हर इंडेक्स पे जीरो हो गया ना, इसलिए ये देखो आप इसमें जो किया है ना, रेड ब्लू रेड, तो मोर रेड है ना। अब इसको या तो आर आर कर लो आप, और इसको आप ग्रीन ले लो आप, तो ये इमेज ऐसे दिखेगा, जब तीनों कंबाइन करोगे तो कलर दिखेगा ही दिखेगा, ऑफ कोर्स सिंगल इमेज नहीं दिखेगा, है ना। अब ये एंड यू सी हियर इफ आई डू हूज बीबी, क्या कोड, एक मिनट रुको, ठीक है। सो वी हैव टू कंबाइन रेड ग्रीन एंड ब्लू, या मैं ग्रीन यहाँ पे दे देता हूँ, ग्रीन की इंटेंसिटी और ब्लू की यहाँ, तो इस केस में रेड रेड ही रहेगा, ग्रीन ब्लू हो गया, नहीं रेड ग्रीन ब्लू, इट फाइन यहाँ पे लेट से ब्लू दे दिया और यहाँ पे ग्रीन, इस केस में रेड रेड ही है, ग्रीन जो ब्लू है वो ग्रीन हो गया एंड ग्रीन जो है ब्लू हो गया, मैं मैट्रिक्स चेंज कर दिया ना, वो सीक्वेंस में नहीं है ना, अभी आरबीजी हो गया, जबकि आरजीबी फॉर्म में होना चाहिए, इट विल लुक लाइक दिस, थोड़ा वो चेंज हो गया ना वो,
तो सीक्वेंस में नहीं है ना, नहीं तीन मैट्रिक्स है, उसको चैनल बोल सकते हो आप, तीन चैनल है, रेड ग्रीन एंड ब्लू। ओके मैं यहाँ पे था, सेक्शन ब्रेक। Now let's convert this image. I am not writing text, but when you do, always write a text also, that what you are doing actually. Okay. Now I am going to do a age detection of that binary image. Simple function is age. Age may be different methods. Hai. As a default method, age detection is Sobel. There is Pivot method also. So when you go here in the help of age. Let me show you what more methods are there. तो हमेशा आपको explore करना है। आप let's say कि आपने explore नहीं किया, आपको बस यही let's say you only know that there is only age function to detect the age. और age आई नहीं रहा आपका, then you will be upset that what will I do? So when you explore that, you will get some other methods also. If you are not getting proper age, you can change the method. So when I click here in the method and you see that there are Sobel method, Roberts method, zero cross method, Kenny method. है ना, सो जिसे एज अ डिफॉल्ट इट यूज द सोबल मेथड। ओके सो हियर आई एम गोइंग टू डिटेक्ट द एज ऑफ दिस बाइनरी इमेज एंड आई एम शो ऑफ ई डी जी। एक काम करते हैं, इसको सेमी कॉलन लगा देते हैं, ये डेटा डिस्प्ले हो रहा है, डोंट वॉन्ट टू डिस्प्ले दैट डेटा। सी इस केस में क्या हुआ, जहां पे ड्रास्टिकली चेंज हुआ इंटेंसिटी में, जीरो से वन हुआ है ना, उसको वाइट बॉर्डर पे क्रिएट कर दिया। ये फंक्शन आप खुद लिख सकते हो, बट इन मैटलैब वी हैव ऑलरेडी इनबिल्ट। अच्छा मैंने ये बोला कि ये मेथड जो है ये डिफॉल्ट सोबल मेथड है, राइट? देयर आर डिफरेंट मेथड्स एज वेल। सो लेट्स से मैं कोई और मेथड यहाँ पे यूज करता हूँ, कैनी। तो आप मेथड को ऐसे लिखोगे in a single inverted comma, you have to just give the method name can. So a canny method difference hai na dono mein, ye thoda difference hai, this see ye abhi aisa dikh raha hai, ye zyada smooth nahi hai is case mein, pehle ye tha na, see the difference, abhi ye Sobel method hai, see ye hai. Sobel mein na apply karne ko kaise padega sir, एज में क्या सिलेक्ट करना पड़ेगा? नहीं नहीं, जब इसके डॉक्यूमेंट में जाओगे ना, अच्छा वो डिफॉल्ट है, हाँ इसमें लिखा हुआ है, तभी मैं बता रहा हूँ ना। अच्छा, जैसे इसमें आप जाओगे मेथड में, है ना, मेथड में, सो समवेयर एज मेथड इज हियर समवेयर, इट विल बी रिटन इन द डिस्क्रिप्शन समवेयर, इट इज रिटन, आई रीड दैट डिफॉल्ट इट यूज, सी हियर इट इज रिटन डिफॉल्ट इज सोबल, सी राइट, एंड दिस आर सम अदर मेथड्स, उसका एक्सप्लेनेशन भी है कि कैसे यूज होता है। ठीक हां बोलिए, देखो बीच पे आप वो एज के बाद बीडब्ल्यू जो लिखना है वो क्या था, ये तो इमेज है ना बाइनरी, बाइनरी कलर इमेज का एज डिटेक्शन नहीं कर सकते। अच्छा इन कलर इमेज एज डिटेक्शन विल नॉट वर्क, क्योंकि कलर इमेज में हर जगह इंटेंसिटी वैल्यू चेंज हो रहा है। ऑलवेज यू कैन डिटेक्ट द एज ऑफ ग्रे इमेज और बाइनरी, सिंगल मैट्रिक्स होना चाहिए। ओके अब सी हाउ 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 दिस थिंग्स वर्क। हमने अभी सारा प्रोसेस जो किया वो सिंगल इमेज पे किया, राइट? लेट्स से कि मुझे ये लाइव कैमरा पे करना है, सो दिस स्टेप्स वी विल अप्लाई ऑन लाइव कैमरा। सो टू ऑन द कैमरा वेब कैम, ओके If I want to see that how many cameras I have in my machine, webcam, so we give this command webcam list, only one camera is there integrated. So you don't have image acquisition, so only you can interface webcam camera only, other camera you cannot interface, okay? So webcam, this camera will be on, first thing, मुझे बार बार camera on नहीं करना, I will not write in the while loop. So while one or while true means it will run for the infinity loop.
okay? While one or while true, it means it will learn for the infinity loop. Now you have to take the snapshot from that, the camera which I have on. So cam dot snapshot. I will have a snapshot here. Now the process which we followed. So first thing what we will do, we will convert this image as a gray. Gray of this snap. Then we will convert as a binary. Then we will detect the edge. I am binarized. So we will detect the edge of this binary image. Perfect. Then I am show EDG. एक चीज आपको ध्यान रखना है ना, आई एम शो वो क्या करेगा कि वो एक जब तक ये वाइल लूप बंद नहीं होगा ना, तब तक वो इमेज उस पर शो नहीं होगा, एक ही इमेज होगा लास्ट जब क्लोज करोगे ना वाइल लूप, तो आप इसमें ब्रेक कमांड दे सकते हो कि जिसे मैं कुछ ऐसा थ्रेशोल्ड हो ताकि वो ब्रेक हो जाए. तो ब्रेक ऑल्सो यू कैन यूज इट. राइट नाउ आई एम नॉट यूजिंग, लेटर वी विल डिस्कस अबाउट ब्रेक ऑल्सो. सो इसको एज अ एनिमेशन दिखाने के लिए एक ड्रा नाउ कमांड दे देते हैं. वो इमेज स्टिल दिखेगा एक्चुअली. सो नाउ इफ आई रन दिस कैम डॉट स्नैपशॉट, ये स्नैपशॉट लेने के लिए स्ट्रक्चर आपने नहीं पढ़ा, ये मैंने एक स्ट्रक्चर क्रिएट कर दिया सी. व्हेन आई रन दिस ओके, दिस इज एज अ स्ट्रक्चर. सो इट शोज अबाउट कॉन्फिगरेशन ऑफ व्हाट इज द रेजोल्यूशन ऑफ माय कैमरा एंड एवरीथिंग, राइट. दिस इज एज अ स्ट्रक्चर कैम डॉट, ये स्नैपशॉट भी इसी में है, इसमें है स्नैपशॉट, इसे फंक्शन में इनबिल्ट है स्नैपशॉट लेने के लिए. दिस इज इनबिल्ट इन दिस ऑब्जेक्ट, दिस इज अ सिस्टम ऑब्जेक्ट ओके. अब जैसे मुझे कंट्रास्ट इसका बढ़ाना है तो मैं क्या करूंगा, कैम डॉट कंट्रास्ट इज इक्वल टू कुछ वैल्यू दे दूंगा जिसे जीरो है, तो मैं मॉडिफाई भी कर सकता हूँ. मेरा एज अ स्ट्रक्चर है, कोई भी वैल्यू मैं मॉडिफाई कर सकता हूँ, राइट. सो आई एम गोइंग टू रन दिस, आई विल सिलेक्ट ऑल, राइट क्लिक, हियर इज द ऑप्शन टू एवलुएट दिस सिलेक्शन एंड यू सी दैट नाउ इट इज अ लाइव इज डिटेक्शन. If I am not happy with that, I can apply some other algorithms as well. So, अब ये infinity loop में run हो रहा है ना while one की वजह से, और ये end command है while का, तो अब इसको infinity loop से हमने कोई break भी नहीं दिया हुआ है, तो whenever you have issues with infinity loop, just press the control C आप press करोगे तो iterations बंद हो जाएंगे. कोई इशू है, क्वेश्चंस है यू कैन आस्क. टुडे एट 5 o'clock वी विल एंड दिस सेशन. अच्छा, अब कुछ ऐसा एप्लीकेशन बनाना हो कि मैं मतलब कैमरा के सामने दिखाऊं तो उसको ट्रैक करें, मतलब बेस्ड ऑन द कलर इंटेंसिटी. जैसे लेट्स से कि ये माउस है, जैसे लेट्स से कि ये मेरे पास माउस है ना, कंप्यूटर माउस. मैं चाहता हूँ कि अगर मेरे पास इस टाइप का माउस हो और मैं कैमरा के सामने ऐसे ऐसे दिखाऊँ तो उसको ट्रैक करें, तो सबसे पहला काम क्या होगा कि मैं इसका एक इमेज लूंगा सेम माउस का, ठीक है. फिर उसमें से इसको डिटेक्ट करूंगा, फिर इसका विथ और हाइट फाइंड आउट करूंगा, फिर उस शेप को इंसर्ट करूंगा सिंगल इमेज पे, फिर उसको हम लाइव कैमरा के साथ इंटरफेस कर सकते हैं. इसका और ये एप्लीकेशन कई जगह यूज हो सकता है.
जैसे एरिया फाइंड आउट करना हो, विथ एंड हाइट फाइंड आउट करना हो, डेट ऑल्सो वी कैन डू इट. सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी स्विच इन पीपीटी. Okay, now image processing for live edge detection. So we saw this, how we can do a live edge detection, right? Already we saw how to do a live edge detection. Sub plot करके मैं दो figure दिखा सकता हूँ एक साथ, एक ही figure पे, right? This is a simple sub plot. And for edge detection, we already followed all this process. Read image, convert in gray, binary, then algorithm for edge detection, right? We saw this. अगर आपके पास इमेज एक्विजिशन टूल बॉक्स है तो आपके पास अगर सीसीटीवी है तो आप उसकी आईपी एड्रेस पता है तो यू कैन इंटरफेस आईपी एड्रेस आल्सो. एंड सी अगर वो कलर है ना, कलर का एज डिटेक्शन हो रहा है ना, तो इसमें हम ट्रिक लगा सकते हैं. यू सी इन दिस केस व्हाट आई एम डूइंग. मैंने बोला था कि ग्रे इमेज का भी एज डिटेक्शन कर सकते हैं, तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ कि ऑलमोस्ट ऑल कॉलम ग्रीन वाला पार्ट एक्सट्रैक्ट करके उसका एज डिटेक्ट कर रहा हूँ यहाँ से, राइट? ओनली ग्रीन वन. तो जब एज डिटेक्शन करूंगा तो बाकी सारे वैल्यू जीरो हो जाएंगे, सिर्फ बॉर्डर्स वाले जो होंगे वही वन होगा. तो फिर मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे सेम जो ग्रीन वाला मैट्रिक्स है एज में जहाँ जहाँ वन है उसको 255 से मल्टीप्लाई करके ओरिजिनल जो ग्रीन वाला मैट्रिक्स था उसको हटा के ये वाला रिप्लेस कर दिया. मतलब रेड वाली मैट्रिक्स तो है, ब्लू वाले भी है, और हमने ग्रीन वाला हटा के ये वाली मैट्रिक्स उसमें इंसर्ट कर दिया, ये वाले, ये. दिस वन ये रिप्लेस कर. मतलब ट्रिक लगा सकते हो आप. हाँ, तो अगर फॉरेस्ट डिटेक्ट करना है तो मैं बताता हूँ कि कैसे करना है. अच्छा, स्पीच टू टेक्स्ट, टेक्स्ट टू स्पीच जरूरत है, उसको स्किप कर देते हैं. स्पीच टू टेक्स्ट, टेक्स्ट टू स्पीच, नहीं? ओके, वी हैव सम मैप्स जिसे आपने बताया कि फॉरेस्ट डिटेक्ट कर सकते हैं. मेरे केस में दिस इज अ क्लाउड, लेट्स से कि आपके केस में वो फॉरेस्ट है, फॉरेस्ट तरह दिख भी रहा है ना. लेट्स से कि मुझे ये फॉरेस्ट का पूरा एरिया फाइंड आउट करना है, है ना? दैट व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू फाइंड आउट द एरिया एंड वी हैव टू रिमूव ऑल दिस पार्ट. सो हाउ वी कैन डू, आल्सो बाउंडिंग बॉक्स भी, वो कितना विथ और हाइट है फॉरेस्ट का. हाँ, इमेज प्रोसेसिंग इज वेरी स्ट्रॉन्ग एक्चुअली टू डू अ मैथमेटिकल कैलकुलेशंस यूजिंग इमेज प्रोसेसिंग. सो इन दिस केस लेट्स सी हाउ टू डू दिस थिंग्स. One of the thing we actually do, like detecting. Okay. An area of that. ये geographical image है. So एक काम करते हैं, सबसे पहले image को read करते हैं. I am read, okay? And the image name is geo image. ठीक है, ये इमेज है. लेट मी क्लोज ऑल फिगर्स फर्स्ट ऑफ ऑल एंड सी दिस इमेज हाउ इट लुक्स लाइक. ये इमेज है, इसमें इन्हेंस दिख रहा है बट एक्चुअल में वो इन्हेंस है नहीं उतना, तो इसको इन्हेंस कर देते हैं. इन्हेंस करने के लिए हिस्ट्री क्यू यूज करेंगे, राइट? तो मैं आई एम में ही हिस्ट्री क्यू यूज करता हूँ मैं, एंड सेम इमेज को एज ए इनपुट देता हूँ, वहीं पे सेव कर देता हूँ. डिफरेंट फिगर में इसको प्लॉट करता हूँ, तो फिगर कॉमा आई एम शो नाउ न्यू वन आफ्टर इक्वलाइजेशन. सो सी द डिफरेंस ऑफ बोथ, दोनों में डिफरेंस दिखेगा. ये जो है आफ्टर हिस्टोग्राम इक्वलाइजेशन एंड दिस वन इज, ये एक्चुअली बीच में ये आ रहा है ना, तो इसको यहाँ मैं ड्रैग नहीं कर पा रहा. सी ये वाला ज्यादा ब्राइट हो गया ना, ये कम है. रुकिए, मैं एक्चुअली नहीं कर देता हूँ सर, हो गया अभी, है ना? तो सी ये बिफोर इनहेंस एंड दैट इज आफ्टर इनहेंस. सो नाउ एज आई टोल्ड, लेट्स से दैट दिस इज द फॉरेस्ट एरिया, दैट ब्लू वन व्हिच यू सी,
and we have to detect that forest area in this case. So in this case, we will use a color threshold wrap. We are going here in app. In app, this is a part of a computer vision and image processing. We go in image processing and computer vision. There are different kind of plots. Hyperspectral images bhi agar aapke paas hai. तो वी हैव नाउ ऐप फॉर डेट ऑल्सो हाइपर स्पेक्ट्रल इमेजेस समझते जो सेटेलाइट से जो हम अपने आंखों से देख नहीं सकते इंफ्रारेड बैंड्स के जो होते हैं दोनों को कंबाइंड करके एक इंफॉर्मेशन निकालना आई मीन कलर्ड बनाना वो हाइपर स्पेक्ट्रल इमेजेस करना है ना मल्टी स्पेक्ट्रल हाइपर स्पेक्ट्रल सो राइट नाउ वी आर गोइंग टू यूज कलर थ्रेशोल्ड to do this. I am not going to write a code for that. It will take long time. जो काम आपका दो तीन दिन में हो सकता है उसको आप 10 minutes में कर सकते हो. So now first step is to load the image. You can load from the file, load from the workspace or load acquire live image. Okay? So अगर मुझे जैसे मैंने बोला था इसको track करना है तो मैं load acquire images from camera कर सकता था right? So I am going to use load from workspace. And this is the image which I have. There are different color space. We saw RGB. There is a hue, saturation and intensity, YCB, CR, lab, different color space are there. तो ऐसा नहीं है कि ये RGB पे काम करेगा और बाकी मतलब सारे पे काम करेगा तो हमें one by one check करना है. Let's say we are going to use RGB first of all. Okay, error क्या हो रहा है? ये कभी-कभी ना, I think वो MATLAB कल से ही open है, close नहीं किया. Just एक minute. अच्छा, एक काम करते हैं, फिर से उस image को read करते हैं. And then we use this. ओके कलर थ्रेशोल्ड है फिर ये लोड इमेज में एनहांस करके डालना था नहीं एनहांस मैंने इसलिए कर दिया वो डिपेंड अगर आपका ऑलरेडी एनहांस है तो करने की जरूरत नहीं है प्री प्रोसेसिंग नहीं जैसे लेट्स से कि ब्लर्ड इमेज है सर वो इमेज ब्लर्ड हो गया लोड मतलब हो गया ना ब्लर्ड हो गया हाँ ठीक है ऐसे ही था ना सर ओरिजिनल ओरिजिनल ऐसे था बट थोड़ा साफ कोई बात नहीं सर आप उसको करिए आप में क्या करना है सर डिटेक्ट आप इसको देखिए आप कर सकते हैं जैसे मैं बता रहा मैंने ये इमेज लिया तो पहले मैं आरजीबी से ट्राई करता हूँ अरे एक काम करता हूँ ना मैं एक बार मैटलैब क्लोज करके दोबारा ओपन कर लेता हूँ ठीक है वो यूआई कंट्रोल का इशू आ रहा है कभी कभी वो इशूज हो जाते हैं टेम फाइल की वजह से सो आई एम गोइंग टू क्लोज दिस एंड आई विल ओपन दिस अगेन To exit this MATLAB, just you have to give a simple command exit. Now MATLAB is closed. I am going to open again. तो इसमें हम कंप्यूटर विजन भी यूज करेंगे एरिया वगैरह मैंने बोला ना इमेज प्रोसेसिंग का काम है सिर्फ इमेज को इनहेंस करना टू गेट द इंफॉर्मेशन वी यूज कंप्यूटर विजन फॉर दैट ओके सो आई एम गोइंग टू रन दैट फंक्शन दिस अगेन एंड दिस वन ठीक है Now I am going here in app from from app I will open this image threshold color threshold sorry load this new image from workspace and this is the image Thank you.
आई सिलेक्टेड आरजीबी। अगर मुझे रेड ग्रीन एंड ब्लू इंटेंसिटी का थ्रेशोल्ड पता हो, इफ आई नो द व्हाट इज द मिनिमम एंड मैक्सिमम वैल्यू, सो आई कैन यूज दिस थिंग्स। लाइक जैसे मैं इसको मूव कराऊंगा, ये अभी स्टिल ओपन हो रहा है, सी ये वहां से मिल गया क्या? आईएम टूल यूज किए थे जो लेके जा रहे थे? नहीं, आईएम टूल से नहीं, ये गलत जीबी का तीन बता रहा था। नहीं उसमें वो, हाँ नहीं, अगर मैनुअली करना है तो वहां से आप मिनिमम मैक्सिमम फाइंड आउट कर सकते हैं कर्सर मूव करके। जैसे कि सर यहाँ जैसे ब्लू वाला फॉरेस्ट है तो उस ब्लू का इंटेंसिटी आईएम, हाँ वहां से फाइंड आउट। एग्जैक्टली एग्जैक्टली, नहीं इस केस में मैं बताऊंगा डिफरेंट वे से, उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। सो अगर आपको ये रेड ग्रीन एंड ब्लू की अगर मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू पता हो तो आप यहाँ से इसको एक्सट्रैक्ट कर सकते हो, ठीक है। बट इन आवर केस वी डोंट नो व्हाट इज द पिक्सल इंटेंसिटी वैल्यू फॉर दैट, मिनिमम फॉर रेड, मैक्सिमम फॉर रेड, मिनिमम फॉर ग्रीन एंड मैक्सिमम इंटेंसिटी वैल्यू फॉर ग्रीन और सेम फॉर द ब्लू। सो व्हाट वी कैन डू हियर, आप लोग बात कर रहे हो ना, कोई क्वेश्चन है तो यू कैन आस्क मी। सो देयर इज ऑप्शन फॉर फ्री हैंड ड्रॉ, आई विल सिलेक्ट दिस। जब मैं इस पे ड्रॉ करूंगा ना, ऑटोमेटिकली वो थ्रेशोल्ड हो जाएगा। सी लेट्स चूज दिस लाइक दिस, बट नॉट परफेक्ट, परफेक्टली डिटेक्ट नहीं हुआ, आई एम नॉट हैप्पी विद दैट, राइट। आप इसको लेट्स से कि ग्रीन एरिया को छोड़, दिस ब्लू एरिया को छोड़ के बैकग्राउंड डिटेक्ट करना है तो यू कैन इन्वॉल्व दिस प्रॉब्लम एज वेल। सी उसको छोड़, वो ब्लैक हो गया और बाकी सारे हो गए, बट आई एम नॉट हैप्पी, परफेक्ट इट इज नॉट डिटेक्टेड, राइट। आई एम गोइंग टू चूज डिफरेंट कलर स्पेस, लेट्स से YCBCR आई एम गोइंग टू चूज। अगेन इफ आई नो दिस इज अ 3D रिप्रेजेंटेशन ऑफ दैट कलर, ओके, हाउ इट इज डिस्ट्रीब्यूटेड, एंड दिस इज अ YCBCR वैल्यू। ये अभी भी ओपन हो रहा है क्या? ये डिफरेंट कलर स्पेस है, जिसे एक RGB फॉर्मेट है उसी तरह ये भी है। एक मिनट जस्ट वेट, इसको मैं रिमूव कर देता हूँ पहले, डिलीट फ्री हैंड। ये क्या हो गया, ब्लैक क्यों हो रहा है? आपके केस में ब्लैक नहीं आएगा सर, मेरे केस में क्या हो रहा है कि मेरे में तो सिंगल फिगर्स है ना, जैसे मैं रेड वाले, मैं ग्रीन वाले को कॉपी किया तो जितना एरिया करना है ना, मतलब पूरा ड्रॉ नहीं करना, लेट से मुझे ये भी चाहिए ये भी चाहिए, तो मैं क्या करूंगा ना, इसमें से ऐसा कुछ ड्रॉ करूंगा कि ये भी थोड़ा सा कवर हो जाए और वो भी कवर हो जाए। तो इस केस में जैसे मुझे सिर्फ ये करना है ना, इस केस में सिर्फ ये एरिया चाहिए, तो YCBR आई एम गोइंग टू चूज, देन अगेन आई एम गोइंग टू चूज दिस फ्री हैंड, ओके। सी YCBR है क्या? ये सर डिफरेंट फॉर्मेट्स है, तो परफेक्टली डिटेक्ट हो गया। जैसे इसमें एक था HSB, जिसको बोलते हैं ह्यू सेचुरेशन, एंड वो एक इंटेंसिटी वैल्यू होता है। RGB में जैसे रेड ग्रीन एंड ब्लू होता है, उसी तरह एक Y होता है, CB उसका फुल फॉर्म मुझे नहीं पता, लेकिन वो तीन वैल्यूज होते हैं जिससे हम कलर इमेजेस बनाते हैं। डिफरेंट वेज है कलर इमेजेस बनाने का, तो ये डिफरेंट कलर स्पेस है। जिसे RGB से HSB कन्वर्ट करना है तो RGB टू HSB, वो HSB फॉर्मेट में कन्वर्ट हो जाएगा, परफेक्टली हो गया। मतलब आपने फॉरेस्ट के ऊपर ही किया डिस्टेंस तब हुआ है? हाँ, फ्री हैंड उसी पे करना है जितना, अब देख जैसे मैंने सिलेक्ट किया ना, ऑटोमेटिकली ये देखो अब थ्रेशोल्डिंग भी हो गया, इसका क्या मिनिमम मैक्सिमम होगा, इसका क्या होगा, इसका क्या होगा, सी ऑटोमेटिक हो गया ना वो, और ये डिटेक्ट हो गया। लेकिन लेट्स से कि इंस्टेड ऑफ दिस रीजन आई वांटेड रिमेनिंग ऑल रीजन, तो मैं इसको इन्वर्ट कर देता, राइट। क्या मैट्रिक्स नहीं बन रहा? उसको आप मूव कर रहे हैं ना? नहीं, बता रहा हूँ कोई नहीं, उसको उतना ही वैल्यू चाहिए रहा होगा उसको, इसलिए ऐसा होगा। जैसे सर ये मैंने अभी आपको फुल इमेज दिखा रहा हूँ, वो फ्री हैंड हटा से हो जाएगा, रिमूव करिए फ्री हैंड, वो आपने डिजाइन किया ना, क्या नाम है ये?
ये बहुत दिखा रहा है क्या ही बात है सिंगल को इतना छोटा कर सकता है मतलब जो इंटेंसिटी बहुत कम है इसलिए नहीं शो हो रहा है मतलब वो रेडी को बहुत छोटा पॉइंट दिखेगा छोटा सा पार्ट है इसलिए तो छोटा सा दिख रहा है अब इसका एरिया भी बता हां अभी मैं बता रहा हूं स्टेप बाय स्टेप कैसे करना ओके वी गॉट दिस एंड let me export this export images I will get the binary mask I will get the color mask and the original input image also I will get here so once I have done this let me see that binary marks of that let's say ki mujhe wo save bhi karna hai wo part so this is the binary one and I will give the hold on command on the save image I am going to show the color mask sir color marks also so I am show wo jis naam se save hua that is a marks rgb okay and don't forget to give a command hold off as well perfect sara remove ho gaya now we have that a forest area only in this case right originally it is a cloud but let's say this is a forest okay so we have this area right now I mean we got this and one thing more we can do we can generate as a function ab dekho isme ho gaya bahut simple sa code hai bahut simple sa code hai first of all this was rgb converted as a yc bcr color space and then yc ka minimum aur maximum value kya hai iska fir maine condition apply kar diya कि आई का रेड वाला जो मतलब फर्स्ट चैनल स्मॉलर देन इक्वल टू दिस एंड ग्रेटर देन इक्वल टू दिस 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 सेटिस्फाई हो वहां पे सारा जी मतलब पिक्सेल इंटेंसिटी वैल्यू रिटेन रहे बाकी जीरो हो जाए दिस इज सिंपल फॉर लेंस स्मॉल बट इतने को करने के लिए इट विल टेक लॉन्ग टाइम इफ आई डिड हैव दैट टाइम एक बार थ्रेशोल्ड वैल्यू मुझे पता चल जाए तो हम कोड लिख सकते हैं ना तो कर सकते हैं कंडीशन सेटिस्फाई होगा ये कोड अवेलेबल है हम अवेलेबल नहीं है हमने अभी जनरेट किया व्हाटएवर वी डिड इन दैट ऐप वी जनरेटेड नाउ नेक्स्ट व्हाट आई एम डूइंग हियर जो मैंने कोड को जनरेट किया यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर दिया सी ऑलरेडी आई हैव डन आई कॉपी पेस्टेड एज अ फंक्शन तो इसमें जब भी मैं इस टाइप के इमेजेस दूंगा एज अ इनपुट हमेशा ये क्लाउड जो है एक्सट्रैक्ट हो जाएगा ओके ओके लेट मी रन दिस इमेज एंड सी व्हाट दिस काइंड ऑफ दिस इज अ इमेज फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम गोइंग टू रन दिस दिस द इमेज नाउ द फंक्शन विद द कोड विच वी जनरेटेड एज अ फंक्शन वी आर गिविंग दैट इनपुट इमेज एज अ इनपुट एंड हियर आई विल गेट दैट बाइनरी इमेज मीन्स मार्क्स ऑफ दैट that area okay now to find out the width height and area all these things wo jo image files hai wo to different image mein cloud ka position different hoga aur cloud ka position mein humne to wo manually isko detect kiya na ha ha to jaisa sab image mein wo hum nahi apply kar sakte na kisme humko hume to manually wo nahi hame is pe kahin bhi humne location ki baat hi nahi ki हमने तो कलर इंटेंसिटी बेस्ड डिटेक्शन किया है ना कि लोकेशन बेस्ड मुझे उसे कोऑर्डिनेट से कोई मतलब ही नहीं है मुझे मतलब उसके थ्रेशोल्ड वैल्यू पता है उससे हमने किया है तो वो डिफरेंट अलग अगर कोई ऐसा इमेज है जिसकी इंटेंसिटी वैल्यू उस रेंज में आता है तो वो डिटेक्ट हो जाएगा राइट ओके तो क्योंकि इस इमेज से ये लोकेशन फाइंड आउट करना डेट इज़ वेरी कॉम्प्लिकेटेड राइट ओके so once we have this see this is the binary one detected now we have to find out the width I mean area of that right so remember now we are going to use computer vision algorithm so whatever computer vision libraries will be there it will be as a vision dot ab system object ki baat kar rahe hain structure ki jo hum logo ne dekha tha to system objects kya hota hai ki system objects mein
उस किस टाइप का इनपुट आर्ग्यूमेंट्स है, किस टाइप के आउटपुट आर्ग्यूमेंट्स है, ठीक है, किस टाइप का एल्गोरिथम है, एवरीथिंग इज गिवन एज अ सिस्टम ऑब्जेक्ट. सो वी यूज ब्लॉब एनालिसिस. That this is a blob analysis, vision dot blob analysis. So if you go in the help, you can check what more you can do with the blob analysis. Okay, so this is a inbuilt algorithm in MATLAB. So we are going to use the blob analysis to detect the area. सबसे पहले एक system object create करेंगे. Vision dot blob analysis. Perfect. अब इसके help में जाओगे ना तो क्या क्या properties आप दे सकते हो आपको doc में मिल जाएगा. So vision dot blob analysis, first property is bounding box output port. True. It means उसका वो width और height भी find out कर लेगा जितने objects उसमें detect हुए. True. अगर false दोगे तो it will not detect that bounding box of that. Now area output true. I want area also of that. Area output true. Dot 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 means to continue in a second line. थ्री डॉट्स मतलब एक ही लाइन में कंप्लीट न करके सेकेंड लाइन में कंप्लीट कर रहे. ओके, नाउ सेंट्रोइड, लेट्स से दैट यू वांट अ सेंट्रोइड ऑफ आल्सो ऑफ एवरी ऑब्जेक्ट. ट्रू. एंड मिनिमम ब्लॉब एरिया 10, मतलब इसके नीचे का मुझे एरिया नहीं चाहिए, इसके ऊपर का चाहिए, तो मिनिमम 10 होना चाहिए. ओके, एंड वंस वी क्रिएट अ सिस्टम ऑब्जेक्ट लाइक दिस, दिस इज द सिस्टम ऑब्जेक्ट, दैट्स ऑल. We use step function to execute that. Okay, so this is my system object. Step on what? Step and this blob analysis on what? That binary marks which we got from that. तो जब मैं ये step function दूंगा तो ये execute हो जाएगा. इसमें मुझे तीन output चाहिए, area, centroid and bounding box. Now you see when I run this, here you see area, 26 objects hai usme, 26 area we got. So we can say that how many forest are there around here or how many objects are there, right? Centroids, that is a x and y coordinate, xy, center of every forest, that's the center of every forest. Next, that is a bounding box. Bounding box is xy coordinate. And from there, what is the width and height of that object? Okay, so four values will be in this case. See, four values, four columns, four values, right? किसी भी point से, let's say this is the point. यहाँ से मुझे अगर इसका ये height पता हो और width पता हो तो मैं तो bounding box पता कर सकता हूँ ना complete. और ये मुझे ये point भी पता है. तो four values are there. Now total area, just give the sum command and it will sum it and we got the total area of that. Now I want to display bounding box there. So we use insert shape to insert any kind of shape. So not only rectangular, you can insert different kind of shapes also. Bounding box is a width, height at the center from where we are measuring that width height. Okay, ye jo output hai na ye isme dekho aap four values hai na, four columns, ye xy coordinate, what is the width height, xy coordinate and what is the width height. ye maine isliye bounding box ko extract kiya taki main usko dikha saku, represent kar saku image mein. So we use insert shape command. Height matlab sir, हाइट नहीं पता, जैसे इसका हाइट क्या है, इसका हाइट ये है या ये है या ये है, मतलब जैसे इसकी मैं बात करूं तो इसकी हाइट आप कैसे मेजर करोगे, ये हाइट होगा या ये हाइट होगा या ये होगा, दिस इज द हाइट, दैट्स व्हाट आई एम सेइंग हाइट. एट ये क्या हो गया, विड्थ हो गया, ये क्या हो गया, थिकनेस हो गया. It's a very simple. अच्छा, आप जब मुझे यहाँ से इस पॉइंट से अगर मिस का इसका विड्थ और हाइट पता है तो मैं एक स्क्वायर ड्रॉ कर सकता हूँ कि नहीं इस पे, या रेक्टेंगल ड्रॉ कर सकता हूँ अगर वो रेक्टेंगुलर है तो, राइट, द सेम थिंग, राइट. हाँ,
हाँ, तो वही नेक्स्ट स्टेप करने जा रहे हैं ना। हाँ सर, एक बार ये लास्ट वाला करके मैं ऊपर विजुलाइज कर देता हूँ। इंसर्ट शेप, दिस इज द ओरिजिनल इमेज। आई एम गोइंग टू इंसर्ट द शेप एज अ रेक्टेंगल, यू कैन इंसर्ट एज अ सर्कुलर ऑल्सो इफ यू नो द रेडियस एंड सेंटर पॉइंट। तो सर्कुलर भी आप दिखा सकते हो, राइट? एंड व्हाट डेटा वी हैव, दिस डेटा। सो हियर आई हैव प्रोवाइडेड दैट डेटा, राइट? एंड कलर, किस कलर का दिखे वो, आप येलो कर लो, रेड कर लो, ग्रीन कर लो, जब एन आई रन, देन आई एम शो एंड सी दिस। जितने भी है सारे पे बाउंडिंग बॉक्स आ गया, राइट? अब इसमें मुझे मैक्स वाला दिखाना है, तो मैक्स कमांड दे के मैक्स फाइंड आउट कर लूंगा, उसको मैं डिस्प्ले कर दूंगा उस पे, राइट? मैक्स कमांड से अच्छा ये सर है, ये आप कोड देख लो, फिर मैक्स वाला मैं दिखाता हूँ, जिस लेट से कि मैक्सिमम एरिया वाला डिस्प्ले कराना हो बस। तो अगर मेरे पास ऐसा इमेज है जो कहीं पे बाहर लगा हुआ है या सेटेलाइट में लगा हुआ है, तो मैं ट्रैक कर सकता हूँ, राइट? ये सारे कोड को मैं क्या करूँगा, लाइव कैमरा में कॉपी पेस्ट कर दूंगा। अब वो ट्रैकिंग स्टार्ट हो जाएगा ना, ऐसे कैमरे के सामने वो रेक्टेंगुलर दिखेगा। जैसे इसके बाद नेक्स्ट वाला एग्जाम्पल दिखाता हूँ तो उसमें समझ में आएगा। वीडियो में कार को ट्रैक करके दिखाता हूँ। ये इजी है, इमेज प्रोसेसिंग भी आप यूज कर सकते हो, लेकिन उसमें अराउंड 20 लाइंस कोड लिखना पड़ेगा। ये सिंगल लाइन मतलब दो हो गया सब कुछ। इसके सारे फंक्शंस जो हैं, आप कंप्यूटर विजन के हेल्प पे जाइए, फंक्शन पे क्लिक करिए, आपको सारा मिल जाएगा। और इसमें जैसे मुझे रेडियस भी चाहिए, तो मैं एक रेडियस भी प्रॉपर्टी दे दूंगा, तो सेंट्रॉइड तो आ ही गया, रेडियस भी। अगर सर्कुलर होता तो, सर्कुलर तो है नहीं वो, तो रेडियस की क्या जरूरत। सम आप दोगे तो सारा एरिया जो है ना वो सम हो जाएगा। आप फिर फर्दर इसका ऐप डिजाइन कर लो, आप उसमें इमेज एज ए इनपुट दो और पूरा उसका एरिया आ गया, सब कुछ आ जाएगा, डिस्प्ले हो जाएगा, किसी से किसी को भी आप शेयर भी कर सकते हो। वैसे सर मैं शेयर कर दूंगा कोड, तो कोई इशू नहीं है। आया सर कोड? हाँ, एरिया तो बता रहा है, जो हाँ, ये एरिया आया था। हाँ, ये एरिया कैसे, बेसिक एरिया कैसे लग रहा है? हाँ, मैं बता रहा हूँ इसमें करता क्या है। ये जो उस जो जैसे जो रीजन आया ना बॉन्डिंग बॉक्स, उसमें जितने पिक्सल्स वैल्यू 111 है उसको काउंट कर लेता है। अब ओरिजिनल एरिया फाइंड आउट करना है तो आप जिस कैमरा से लोगे ना, उसमें स्केलिंग सर मेंशन होता है कि अगर इतना काउंट है तो इतना एरिया है, इतना काउंट है तो इतना। जब वो पता है, इस केस में लेट से कि 20,471 है, तो लेट से उसमें स्केलिंग दी हुई है 20 है तो 1 सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो 1/20 × this तो टोटल सेंटीमीटर स्क्वायर में आ जाएगा। सर एक बात है, जैसे यहाँ पे क्या होता है, होता है कि फ्रेगमेंटेशन एनालिसिस होता है, उसमें फ्रेगमेंट्स होते हैं, जैसे फ्रेगमेंट्स क्लासिफाई होता है, स्केल उस इमेज में होता, हम इमेज से स्केल ले सकते हैं क्या? एक बॉक्स रखा रहता है उसका एक यूनिट डायमेंशन होता है, वही स्केल का होता है इमेज। हाँ तो स्केलिंग अगर अच्छा नहीं देखें स्केलिंग इसके मतलब इमेज से डेटा एक्सट्रैक्ट करने के लिए। इमेज से डेटा एक्सट्रैक्ट हो गया, अब जैसे स्केल कर रहे हैं, उसमें पत्थर 5 मीटर का है, ठीक है, उसमें एक स्टैंडर्ड ऑब्जेक्ट रहता है उसमें रखा हुआ, जैसे हम लोग जियोलॉजिकल इमेजेस नहीं करना हथौड़ा के रिस्पेक्ट में या फिर कोई एक ऑब्जेक्ट के रिस्पेक्ट में। मैं हाँ हाँ अच्छा उसकी स्केलिंग कर दो आप, उसमें उसी में कर दो आप। इसके लिए एक है वो आप थोड़ा सा उसके गो थ्रू होना, कैमरा ये एक टूल है, इसमें कैमरा कैलिब्रेटर, इससे आप स्केलिंग कर सकते हो। तो इसका थोड़ा सा लॉन्ग प्रोसेस है, इसके लिए सबसे पहले ना इसको कैलिब्रेट करना होता है। कैलिब्रेट मतलब डिफरेंट जो चेक चेस खेलते हैं ना, जो चेक चेक बॉक्स होता है, मल्टीपल फोटो लेते हैं ना,
उससे पहले इसको कैलिब्रेट करते हैं इस कैमरा को. वंस इट इज कैलिब्रेटेड तो कोई भी इमेज इस कैमरा, लेकिन इसमें इस कैमरा से जो इमेज लिया गया ना उसी को आप कर सकते हो, वो इशू है. अगर आपके पास वॉल्यूम इमेजेस है तो कर सकते हो. एक एग्जांपल है, जैसे जैसे लेट से मेरे पास उस टाइप का तो इमेज नहीं है, बट मेरे पास मेडिकल इमेज है ना. तो जैसे मैं इसको एक बार क्लियर कर देता हूँ, उसका मैं इमेज दिया हूँ, मुझे हाइट और विड्थ वगैरह पता है. हाइट विड्थ से सर नहीं, तो उसकी स्केलिंग अगेन फिर होनी चाहिए. अगर इतना हाइट विड्थ है तो वैल्यूम फाइंड आउट कर लोगे आप, राइट? इतना वैल्यूम है तो इतना टर्न होगा, इतना वैल्यूम तो इतना टर्न, वो पता होगा तो कर सकते हैं. फिर स्केलिंग करनी पड़ेगी ना ऐसे सर, क्योंकि किसी भी सॉफ्टवेयर को पता नहीं ना कि वैल्यूम बेस. मुझे क्या पता, जैसे ये मैंने एरिया फाइंड आउट किया, आई डोंट नो इट इज सेंटीमीटर स्क्वायर और इट इज मीटर स्क्वायर और इट इज किलोमीटर, उसको नहीं पता है ना सॉफ्टवेयर को. वो तो आपको स्केलिंग करनी पड़ेगी, लेकिन हो जाएगा. जैसे एक मार्क्स वाला कौन सा सर कह रहे हैं? अच्छा ये इंसर्ट शेप, इंसर्ट शेप आई एम एज अ रेक्टेंगल बाउंडिंग बॉक्स. आप उसमें स्केलिंग डाल दो एक बार, वो एटम. एक मिनट सर मैं दिखा रहा हूँ, ये देखो. जैसे एक एक एग्जांपल है इसमें, अच्छा रुके एक, हाँ एक मिनट. ये जैसे एक एग्जांपल है इसमें, जैसे मैं इसमें एक एग्जांपल दिखाता हूँ आपको. मैं उसको पूरा रन नहीं करूँगा क्योंकि वो 30 मिनट्स लगेगा एग्जीक्यूट होने में. जस्ट शोइंग यू, अगर ओरिजिनल वैल्यूम या एरिया इस टाइप की चीज़ें फाइंड आउट करना है तो कैसे कर सकते हैं. अच्छा ये काफ़ी कल से ही ओपन है ना, ये थोड़ा सा स्लो प्रोसेस हो गया. अब इसमें वी आर कमांड दो ना ऐसे, तो पता चल जाएगा क्या क्या टूल बॉक्स इंस्टॉल है. इमेज प्रोसेसिंग इंस्टॉल है क्या उसमें? See this, आपके अगर images इस टाइप के हैं, ये जैसे ना सिटीज के इमेज है, सिटी बोर्ड. लेट्स से आई एम ग्रोइंग सिटी बोर्ड, तो ये देखो आप, ये ना सिटी इसके इमेज है जो आपको परफेक्ट दिख रहा है. ये क्या है इमेज? ये इमेज वैल्यूमेट्रिक है, तो इसमें हम वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं फिर मैटलैब में. अब जिसे यहाँ पे मुझे इसका लंग्स देखना है, सिटी लंग्स, लंग्स इमेज इज देयर, उसका सारा इंफॉर्मेशन है इसमें. अब मैटलैब में ऐसा भी है कि 2D से आप 3D भी बना सकते हो इंटरपोलेट करके. जैसे एक ग्लोब है 2D, उस आई कैन मेक इट एज अ 3D. तो वो मतलब एडवांस है, मतलब ऐसा नहीं है कि मतलब आपका एक दिन में हो जाएगा. वो उसमें कैमरा कैलिब्रेटर यूज करते हैं, कैमरा कैलिब्रेटर जो इसमें ऐप है वो यूज करते हैं. अच्छा इसमें वो एग्जांपल एक्चुअली थोड़ा ये आ गया, दिस इज़ अ पार्ट ऑफ अ इमेज प्रोसेसिंग, इमेज प्रोसेसिंग इन एग्जांपल्स. सो जैसे मैं उस इमेज की बात कर रहा था जो अभी इमेज दिखाया आपको, लेट मी सर्च दैट एग्जांपल फर्स्ट ऑफ ऑल. आप सर ना जो आप सर बता रहे हो ना कि ओरिजिनल फाइंड आउट करने के लिए, इसमें ये सारे ज्योमेट्रिक ट्रांसफॉर्मेशन के एग्जाम्पल से इसके गो थ्रू एक बार जाना. वो कैमरा कैलिब्रेटर का एग्जाम्पल है, तो हम उससे स्केलिंग कर सकते हैं कि अगर इतना है तो इतना सेंटीमीटर होगा या इतना मीटर होगा. अच्छा वो इमेज कहाँ गया? हाँ दिस वन यू सी हियर, ये सेम चीज़ है.
हमने इसमें सेगमेंटर ऐप यूज किया हुआ है, मैं बताऊंगा इसका थोड़ा सा पार्ट। तो इसमें लास्ट में जब इसका वैल्यूम आ गया ना, यहाँ पे ये वैल्यूम आ जाएगा, वैल्यूम पिक्सल्स मतलब काउंट ऑफ पिक्सल्स हो गया। सो वंस वी गॉट इट, ये देखिए इसकी स्केलिंग दी हुई है ना, स्पेसिंग 0.7 से इसको मल्टीप्लाई किया और जो वैल्यूम पिक्सल्स ऊपर आया उसको मल्टीप्लाई करके ओरिजिनल वैल्यूम वैल्यूम्स इन लीटर आ गया। तो वो तो आपको पता होना चाहिए स्केलिंग क्या है, ऐसे किसी सॉफ्टवेयर को पता नहीं होता। अगर कोई सॉफ्टवेयर जिसे मैंने किया वो बोल देता है कि ये सेंटीमीटर क्यूब में है, इट मीन्स वो सॉफ्टवेयर ही गलत है, उसको कैसे पता है कि ये सेंटीमीटर क्यूब में है। तो यहाँ पे देखो इसके पास ये ऑलरेडी ये डेटा है स्पेसिंग की वैल्यू है ना, तो उस टाइप के कैमरा आते हैं जिसमें वो मेंशन होती है ये सारी प्रॉपर्टीज। अब जैसे जैसे ये प्रोजेक्टर है, मैं अगर इसको नज़दीक से फोटो लूंगा तो एरिया ज़्यादा आएगा क्योंकि बड़ा पिक्चर होगा, जब मैं वहाँ से लूंगा तो ये छोटा आएगा, एरिया कम हो गया, बट पूरे इमेज का साइज तो सेम ही होगा, ये ऑब्जेक्ट छोटा हो गया तो बड़ा और छोटा आ जाएगा ना। वो तो डिपेंड है मैं कैमरा से कितना दूर से ले रहा हूँ, तो आपको खुद कैलिब्रेट करना होगा कि जैसे मैंने इतना डिस्टेंस, लेट्स से कि इसका एरिया मुझे पता है और मैं इतने दूर से ले रहा हूँ पिक्चर, और फिर उसको मैटलैब में या किसी सॉफ्टवेयर में यूज किया, एरिया फाइंड आउट किया, एरिया पता है तो आपको ये पता चल गया इतने इतनी दूरी से इतना लूंगा तो इसका एरिया इतना है, नंबर ऑफ पिक्सल्स काउंट है। तो फिर दूसरा ऑब्जेक्ट आप लोगे पिक्चर तो उससे स्केलिंग करके फाइंड आउट कर लोगे। या ऐसे कैमरा भी आते हैं जिसमें ओरिजिनल डिस्टेंस आप फाइंड आउट कर सकते हो, बेसिकली डिस्टेंस फाइंड आउट करने के लिए वो इंफ्रारेड इमेज कैमरा यूज करते हैं, आईआर एंड रेडार होता है जो डीआरडीओ लैब्स वगैरह में यूज करते हैं वो, तो मैं जाता हूँ वहाँ पे, तो वो बेसिकली रेडार वगैरह डेटा पे काम करते हैं, तो एग्जैक्ट डिस्टेंस और एरिया फाइंड आउट करने के लिए वो रेडार लेडार काइंड ऑफ थिंग्स यूज करते हैं। एक सेगमेंटेशन का एग्जांपल दिखाता हूँ। ओके, अब वन मोर एग्जांपल आई एम गोइंग टू शो यू अबाउट लाइव डिटेक्शन। सेम थिंग जो हमने किया सेम थिंग वी विल डू हियर आल्सो, बट हियर वी आर नॉट यूजिंग द ऐप, हियर व्हाट वी आर यूजिंग दिस सिस्टम ऑब्जेक्ट फोरग्राउंड डिटेक्टर। ओके, this foreground detector, we have one video here, we are reading this video as a video.vision reader. तो सबसे पहले हमने क्या किया, ये Gaussian mixture model use हुआ है, ठीक है, तो ये system object ये library already पढ़ा है, number of Gaussians कितना चाहिए, number of training frames 50, total 150 frames हैं उस video में, उसमें से हम 50 randomly लेके automatic foreground detect कर रहे हैं, automatically, मेरा कहने का मतलब मैनुअली नहीं ऑटोमेटिक, राइट नाउ वी आर डूइंग मैनुअली, राइट। तो ऐप्स हम लोगों ने यूज किया था, आप ऐप भी यूज कर सकते हो या फंक्शंस यूज कर सकते हो, टू रीड द वीडियो दिस सिस्टम विजन डॉट वीडियो फाइल रीडर, और जो भी आपका वीडियो नेम है आप यहाँ पे प्रोवाइड करवा दो। सो इट विल बी नॉट एग्जीक्यूटेड येट अगेन, टू एग्जीक्यूट वी हैव टू गिव द स्टेप फंक्शन, सो दिस इज अ लूप फॉर 150 फ्रेम्स एंड स्टेप ऑफ दिस वीडियो रीडर। So frame will be start reading. I is equal to 1, first frame, I is equal to 2, second frame. Reading start हो जाएगा। अब जब यहाँ से मेरे पास frame आ रहा है, इसमें से foreground detect करना है, तो step function, foreground detector this system object on what? This frame, see? So once I run this, अब मुझे देखना है कि last frame क्या है, जो 115 frame है इस case में। So if I run here, this is the last frame. फोरग्राउंड क्या है, जो मूव हो रहा है, गॉसियन मिक्सर मॉडल हमेशा उस पर यूज करते हैं जो मूव हो रहा है ऑब्जेक्ट, उसको डिटेक्ट करने के लिए। ओके ओके, नाउ द फोरग्राउंड विच इज डिटेक्टेड दिस, बट इसमें काफी सारे इश्यूज है, इसमें इश्यूज क्या है, ये सारे डॉट्स है, दिस आर द नॉट ऑब्जेक्ट विच वी वॉन्ट एंड देर आर सम गैप्स ऑल्सो देयर। So by code I am showing you, you can use the app. I will show you how to do this thing through app also. Okay. So we have to remove this and we have to fill this gap also. So we will use morphology. So morphology kaise use karte hain? Ye structural element create kiya as a square jiska side 3 hai. Ab ye structural element, ye jo image hai, ispe apply karna hai. To ye kya karega?
थ्री इंटू थ्री हर जगह अप्लाई होगा, उसके अंदर जितने स्पॉट्स आएंगे वो रिमूव होता जाएगा, जीरो कर देगा। जैसे थ्री इंटू थ्री कहीं आएगा ना, जैसे लेट से कि वो थ्री इंटू थ्री मैट्रिक्स यहाँ पे कहीं पे आया, इसके अंदर आ गया वो रिमूव हो जाएगा। बट लेट से थ्री इंटू थ्री यहाँ पे आया, थ्री इंटू थ्री यहाँ पे आया तो इसमें रिमूव नहीं करेगा, क्योंकि इसमें कोई भी स्पॉट्स नहीं है, ये तो काफ़ी बड़ा है। आई मीन इसके वन अंदर भी है बाहर भी है, दिस इज फिल, दिस इज नॉट ए स्पॉट एक्चुअली, सो दिस विल बी नॉट रिमूव्ड। ऐसा नहीं है कि इसमें ये भी रिमूव हो जाएगा, ये सारे जो स्मॉल एलिमेंट्स है वो रिमूव होंगे, ठीक है। इसको मॉर्फोलॉजी बोलते हैं, इसको आप ऐप से भी कर सकते हो। सो मैंने एक स्ट्रक्चरल एलिमेंट क्रिएट किया, आई एम ओपन, आई मीन जो फोरग्राउंड डिटेक्ट हुआ था विथ नॉइस, ये स्ट्रक्चरल एलिमेंट उस पर अप्लाई कर दिया और आई एम शोर से उसको विजुलाइज कर सकते हैं। सी नाउ परफेक्ट, ऑल दिस थिंग्स आर रिमूव्ड। एक कमांड है आई एम फिल, अगर इसको फिल करना है तो फिल नहीं कर रहे। नाउ ब्लॉब एनालिसिस, अब ये सारा जो हमने प्रोसेस किया आप ऐप यूज करके कर सकते हो, फिर फर्दर ब्लॉब एनालिसिस अप्लाई कर सकते हो। तो विजन डॉट ब्लॉब एनालिसिस सेम थिंग, आई डोंट वांट एरिया आउटपुट सेंट्रोइड फॉल्स, ओनली आई वांट अ बॉन्डिंग बॉक्स ट्रू विथ हाइट ऑफ दैट एंड मिनिमम एरिया 150 के ऊपर का ही वो बाउंडिंग बॉक्स डिटेक्ट करे। सारा प्रोसेस सेम है जो हम लोगों ने पहले देखा, इंसर्ट शेप भी सेम है, सो आफ्टर इंसर्टिंग द शेप इट विल लुक लाइक दिस। अब मैं क्या करूँगा, ये सारे फ्रेम पे लगा अप्लाई कर दूंगा, सारे कोड को कॉपी पेस्ट कर दूंगा, वो पूरे वीडियो में ट्रैकिंग दिखेगा लाइव, राइट। अब एक चीज और मुझे करना है कि इंसर्ट टेक्स्ट, मतलब काउंट भी बताए, तो काउंट कैसे पता चलेगा। जैसे मैं यहाँ पे जाऊँगा, जो उसका बॉन्डिंग बॉक्स आया वो सेव है, इसमें कितने रो है, दो रो, मतलब दो कार है उसमें। अब मैं साइज कमांड दूंगा, टू रोज फोर कॉलम्स, लेकिन मुझे रो से मतलब है तो यहाँ पे वन दे दूंगा, रो बताएगा। अगर यहाँ पे मैं टू लिखूंगा तो इट विल टेल मी द कॉलम ओनली, ओनली इफ आई गिव द साइज कमांड इट विल टेल मी रो, द रो एंड कॉलम बोथ। तो सेम थिंग वी आर डूइंग हियर, टेक्स्ट इंसर्ट करने के लिए इंसर्ट सेक्स, इंसर्ट टेक्स्ट, एंड हियर यू सी दैट साइज मीन्स द रोज, नंबर ऑफ रोज वी आर गेटिंग हियर। इंसर्ट टेक्स्ट, दिस इज अ एक्स वाई कोऑर्डिनेट एंड नंबर ऑफ कॉर्स वहाँ पे इंसर्ट हो जाएगा। इंसर्ट होने के बाद जब इसको आई एम शो करूँगा, सी द काउंट इज ऑल्सो शोइंग हियर, दिस इज द एक्स वाई पॉइंट दैट वेयर वी आर गोइंग टू शो दैट, ओके। सो एंड दिस इज द बाउंडिंग बॉक्स। अब मैं क्या कर रहा हूँ, वाइल इज नॉट डन मीन्स वाइल वीडियो रीडिंग इज नॉट डन, और जो हमने कोड ऊपर लिखा हुआ है पूरा कॉपी पेस्ट कर दिया है, है ना। तो इसको जब मैं रन कराऊंगा, लाइफ ट्रैकिंग हो, ऐसे किसमें से, हाँ हाँ ये एक तो कलर थ्रेशोल्डर से बताया था, उससे आप कर सकते हो, बाकी ब्लॉब एनालिसिस ऐप के थ्रू नहीं करेंगे, वो तो हम कोड लिख के ही करेंगे, वहाँ तक तो हम लोगों ने देख लिया था, है ना। तो एक मॉर्फोलॉजी कैसे करेंगे ऐप के थ्रू वो मैं बताता हूँ, है ना। हाउ वी कैन डू अ मॉर्फोलॉजी, एनी क्वेश्चन हियर, ओके ओके। सो हाउ टू डू दिस थिंग्स थ्रू ऐप, मैं मैटलैब ओपन करता हूँ, लेट मी गिव अ कमांड, एक काम करता हूँ सारा ही क्लियर कर देता हूँ। इसमें ये वाला, हाँ होगा, मिल जाएगा वो तो मैं शेयर करूँगा, जो दिखा रहा हूँ वो फोर्थ डे मैं शेयर करूँगा, सब कुछ फोर्थ डे ही शेयर कर दूंगा, है ना। और पीपीटी भी मैं पीडीएफ में कन्वर्ट करके शेयर कर दूंगा, डेट आई विल शेयर इट, वो डॉक्यूमेंट्स में इसमें पड़ा हुआ है, ओके। इसमें बहुत सारे एग्जांपल्स है, टेक्स्ट टू स्पीच करना है, लेट्स से एक मेरे पास एक इमेज है,
ये टेक्स्ट है इसमें राइट, तो आपके पास टेक्स्ट एनालिटिक्स टूल बॉक्स है, कभी टेक्स्ट एक्सट्रैक्ट करने की जरूरत पड़ेगी इमेज से। लेट से कि मुझे एक ऐसा मॉडल बनाना है कि आई वांट इट ब्लाइंड पीपल कैन रीड, ब्लाइंड पीपल कैन नॉट रीड इट राइट, सो आई वांट टू क्रिएट दैट व्हेन आई शो समथिंग इन फ्रंट ऑफ कैमरा इट विल रीड फॉर द ब्लाइंड पीपल और समथिंग एल्स लाइक दैट। सो देयर दिस इज OCR, यू नो ऑलरेडी, ऑप्टिकल करेक्टर रिकॉग्निशन। तो ये इमेज है, अगर मैं यहाँ पे OCR दूंगा, मैं ए सेव कर रहा हूँ, OCR ऑफ दिस इमेज, इसमें क्या क्या चीजें आया, लेट सी दैट व्हाट सी, सारा टेक्स्ट, सारा करेक्टर आ गया इसमें, ठीक है, सारे वर्ड्स आ गए इसमें, जितने वर्ड्स उसमें यूज हुए हैं, और सारे का बॉन्डिंग बॉक्स भी आ गया, मतलब हर का एक विथ और हाइट कितना है, एवरीथिंग। सो इफ आई वॉन्ट टू सी वॉट वर्ड्स आर एक्सट्रैक्टेड from that, just simply I will type this, I will get all words. What text is extracted from there? This is the text, see, the complete text we have. Now I have to convert as a speech. So two lines command you have to add it. तो वो आपको याद रखना होगा, ऐसा कुछ special है नहीं इसमें कि इसको समझाए। So net dot add assembly means system speech, जो मेरे machine का speaker है को सिस्टम क्रिएट कर, तो ये सिस्टम मतलब हो गया ना कि हम मैटलैब के बाहर के एक सेक्शन इसको यहां से यहां तक कर देता हूं, ठीक है। एसएस एज अ सिस्टम ऑब्जेक्ट वी हैव हियर, इसमें सारा इंफॉर्मेशन आ गया, वैल्यू कितना है, एवरीथिंग वी हैव ऑफ माय नाउ टेस्ट इज एक्सट्रैक्टेड हियर एज अ पी, इसको कितना है, this volume of that kitna hona chahiye, up to 15 kuch bhi kar lo, this is a function and this is the system of which we created, we simple p is what text which we created, that's all. So now I run this and we start it. Yeah, hi guys, this text to speech दिखा सकता मैं मोबाइल पे बोलूंगा, ब्राउजर पे ओपन होगा, टेक्स्ट टू स्पीच भी आप कर सकते हो, लाइक इफ हैव टू रीड इमेज आई कैन रीड द इमेज आल्सो, क्लासिफाई करना कौन से ओरिजिनल मतलब गुड, सो आल्सो वी कैन इमेज और फ्रॉम मैटलैब सेरियल्स वी हैव टू क्रिएट इमेज दैट आल्सो वी कैन डू, दिखाते हैं मुझे क्रिएट करना हो, इफ आई हैव टू क्रिएट एनिमेशन, सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट्स सी, आई एम गोइंग टू सी हियर एक रेडियस 0 to 20 ओके एंड एक थीटा डिफाइन है पॉइंट एक रेडियस प्लॉट करना है मुझे, उसको ऐसा एनिमेशन करना है, लुक फॉर आई इज इक्वल टू what to end of this r, okay, sorry,
इसके ये इतने रेडियस है उसने वो एक लूप गिवन आर आई इनटू cos थीटा एंड लेट्स से y इज आर आई इनटू sin थीटा होगा i इज इक्वल टू 1 एंड 0 होगा i इज इक्वल टू 2 एंड होगा देन 3 वैसे करके होगा नाउ प्लॉट x कॉमा y एंड आफ्टर डूइंग cos फॉर पॉइंट सेकंड एंड आफ्टर डूइंग दिस वन थिंग मोर वी हैव टू ओके I will look in patience. That's all we should do. And here we have this. We have this number. And after that, don't forget to. To run this. Patience. down come on wo sir simple animation also you can make it if you want okay ek last bana just about then we will end the session okay तो फर्स्ट स्टेज जो है आई एम गोइंग टू रीड द आई हैव बेसिकली एवरीथिंग ऑफ एन आई एम गोइंग एक मेरे पास वॉल्यूमेट्रिक इमेज है यहां पे इन दिस केस दिस इज इंटीजर सिस्टम लेट मी से भी मोस्ट सिस्टम भी फॉर्मेट में होता है राइट सो नाउ टू एडिट इन If I read one part from there, I is to symmetric, comma, cos, all cos, that I am going to take frame number 3. And if I do I am show, this is nothing clear, because it is not unsigned integer rate. So in this case, two will be it to visualize this grayscale ye to my grayscale ho jayega and we will be able to visualize that right or what we can do if you have a instead of sin integer red give this bank square so you will once we have this image, now what we are going to do, and we are going to use the same. I will go here. That this is part of the image. Before we saw the control, we have to segment the object. Now we will use of here. There will be somewhere in the segment. This one. तो एक बार मैं इस टाइप के इमेजेस पे कर जनरेट हो गया एंड इवन वी डोंट हैव टू राइट अ सिंगल फॉर कई सारे ऑप्शन है पावरफुल जी के और पहले इमेज फुल दिस ओके डिटेक दिस using morphology dot earth holder in this karte hain let's say karte hain okay this here global threshold menu threshold hai isko increase decrease karte ho perfect time happy to is pe kaam ye outer ko detect karke isko world bhi kar sakte hain the way is the start and now
So what I'm going to do, I am just going to click topology. जो हम लोग आईएम ने आईएम यूज करते हैं ना वो डायलेशन यूज करते हैं ओके ओके अप्लाई दिस वी आर गोइंग टू चूज टोपोलॉजी इन दिस केस इरोड Okay. I this close and again for all I'm going to use some other method. Okay, leave it. It is okay. I'm going to close this. And like this, we can use different morphology to do this kind of. Okay, radius है ना ये morphology है radius का तो काम कर सकते हैं कि radius की value को थोड़ा सा बढ़ा के देखते हैं. Now it is perfect. इसमें जो select हुआ था सारा remove हो गया अभी है ना. अब हम क्या कर सकते हैं इसमें अप्लाई करके क्लोज करें फिर उसके बाद को रिसमेयर ऑप्शन इन्वर्ट पास ठीक है इन्वर्ट कर दिया फर्दर देयर इज अ ऑप्शन टू क्लियर बॉर्डर्स सी परफेक्ट एंड शो द बाइनरी हो गया लेना ठीक है और हमने जितना प्रोसेस किया एंड फर्दर आप बिगनर थोड़ा सा मैंने प्रैक्टिस किया तो मुझे पता है ऐसे ऐसे करके मैं कर सकता हूँ तो थोड़ा सा प्रैक्टिस करना होगा यू कैन डू इट नाउ वी कैन जनरेट अ कोड फॉर दैट सी आई एम डायलेट आई एम इरोड ये सारे फंक्शंस हम लोगों ने यूज किया था और मेरे पास फंक्शन आ गया जब भी इस टाइप की इंग्लिश से इनपुट दूंगा तो यहाँ पे मुझे वो नेम आ जाएगा फाइन तो वंस वी हैव दैट बाइनरी here let me clear everything first of all output from here okay ye jo 250 frame pe hai wo image usse check kar rahe hai na and I am going to run this function jo code generate us function call perfect kaam kar raha hai kaam karte hain different frame pe check karte hain let's check that frame which is at 256 kyunki mujhe is kind of image jo check karna hai So run this. It's working on also. एक बार को करने को similar kind of images है it will work on that also. Now same process ये इस्ते था. फिर के बाद आरा same है block वाला जो हम लोग बात कर रहे थे area centroid area मेरे पास आ गया. इसमें issue है कि इसमें एक area आ रहा है ये जो small part है. This is not a lens. Maybe I don't know what it can be. मुझे ये area नहीं चाहिए. तो यहाँ पे मिनिमम ब्लॉब एरिया लेट्स डू 500 मतलब इससे ऊपर का ही एरिया डिटेक इसमें तीन एरिया हैं स्टिल इट इज हाँ 519 राइट हाँ हाँ इसको 600 कर दो परफेक्ट ये रिमूव हो गया और मेरे पास एरिया आ गया सेंट्रोइड आ गया और बाउंड्री बॉक्स ड्रॉ करना है तो इंसर्ट टेप कमांड वी कैन करेक्ट दिस सो मेनी एग्जांपल्स आर गिवन देयर सो आपको हेल्प जाना है दिस इज अ पार्ट ऑफ इमेज प्रोसेसिंग एंड कंप्यूटर विजन तो जैसे मैं यहाँ सॉरी दिस इज नॉट दैट वन दिस इज इमेज एंड कंप्यूटर विजन ये इमेज प्रोसेसिंग है इस एग्जांपल्स में कंप्यूटर विजन है व्हेन आई गो इन कंप्यूटर विजन व्हेन आई गो इन एग्जांपल ये सारे जो एग्जांपल है कंप्यूटर विजन के जैसे पेडेस्ट्रियन ट्रैकिंग है ना डिफरेंट ट्रैकिंग ऑप्शन है राइट
या मुझे कुछ इस टाइप का ट्रैक करना हो, कुछ पे लिखा हो आउटसाइड ऑन द बोर्ड, आई मीन ऑन ए बोर्ड, या डिजिट्स, हैंड रिटन डिजिट्स को आइडेंटिफाई करना हो, ठीक है, ये इमेज रजिस्ट्रेशन है जिस फिंगरप्रिंट मैच यूज करते हैं मैच कर रहा है कि नहीं, तो ये सारे बहुत सारे एप्लीकेशन है, इसमें कुछ कंप्यूटराइजेशन का भी पार्ट है और इमेज प्रोसेसिंग के हेल्प में दिस इज द इमेज प्रोसेसिंग एंड लॉट्स ऑफ एग्जांपल्स आर गिवन इन इमेज प्रोसेसिंग, जैसे सर्कल डिटेक्शन, सर्कल सर्कुलर ऑब्जेक्ट्स हो उसको डिटेक्ट करके उसका एरिया फाइंड, जैसे इसमें इस वाले में इसमें इशू क्या है कि एक जो आप ये देख रहे हो ये ग्रीन वाला ऊपर है एंड ब्लू वाला नीचे है, तो लेट्स से कि इसका भी मुझे डिटेक्ट करना है, लेट्स से दैट पेमेंट्स लेगर्स, तो आप स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस गिवन, देखो आप यहाँ ये येलो लाइट, जो लाइट है वो डिटेक्ट नहीं हुआ, जो डार्क है वो डिटेक्ट हो गया, राइट, तो इसमें कुछ और मॉडिफिकेशन कर सकते हो, पहले लाइट को डिटेक्ट कर लो, फिर डार्क होल्ड डार्क कमांड से आप सारे को एक साथ प्लॉट कर दो, सारे का सर्कल डिटेक्ट हो गया, राइट, आई एम फाइन सर्कल यूज करते हैं, तो बहुत सारे इसमें एग्जाम्पल्स है, या सबसे बेस्ट मैंने ऐप बताया वो दोनों, इमेज इन्हेंस करना है तो काफी अच्छे एग्जांपल्स है इसमें टू इन्हेंस द इमेज, ऑलरेडी समय इट विल बी ओके, सीडी टू चेंज डायरेक्टरी, so I have this image processing, lots of examples I have here, like one example low light image enhancement, so isme jaise mere paas ek image hai low light hai na, this is a IM read low light, IM show, and this is read dark, let's say if I have to enhance this step by step process, just invert that image, IM complement means maximum pixel intensity value se minus ho jayega jo hai, so it is a kind of negative view, you see, which we see to pehle bolte the na, theek hai, fir im reduce has a function hai uska image reduce karne ke liye negative kyu hai, so ye jo iska haze hai wo reduce ho gaya, and then what again im complement karo to fir normal form mein aa jayega, see dono image one does command hai jisme aap dono ko ek sath plot kar sakte ho, so this was the original and this is the enhanced one, whatever we are not able to see it is, so simple interpretation kind of things in between hota hai, jab isko operate karna is contrast in mein sakte ho hai na, this method different method provide, jab isme jaoge to aapko different methods bhi mil jayenge, jise ye image dekho aap ye काफी dark hai, isko enhance karne ke baad thi the green area is not now here is visible, I am reduce here, so this kind of things also means we can do it, sir aaj ka itna hi rakhte hain aur wo geographical thoda bach raha hai acha to usko kal dekhenge, maximum we will take 1 hour and then further we will see, let me see what is in agenda for tomorrow, okay, this one machine learning and deep learning nahi kal signal processing, to signal and mapping we will cover together, sorry signal and mapping we will cover together and then machine learning will see next day deep learning and then fuzzy pe dikhana hai, इस पे कम दिखाने यूटिल, अगर आप इंटरेस्टेड हो फर्स्ट में तो मैं पूरा कंप्लीट डिजाइन के बताऊंगा कैसे डिजाइन करते हैं, मेनली आई थिंक वी हैव फोकस ऑन इमेज एंड डीप लर्निंग मोड, राइट, फोकस ऑन दैट, ठीक है सर, फिर आज एंड करते हैं, टुमारो अगेन।
if and but get or and washing. मैं बता देता हूँ, उसमें थोड़ा सा डिफरेंस ये है. ओके, टुमारो विल मीट एट 10 AM अगेन. सो व्हाट इज बेसिकली फजी लॉजिक, जैसे फजी लॉजिक जैसे उसमें रूल्स बनाते हैं, जैसे लेट से आपके पास डेटा नहीं है, लेकिन आज लोग डेटा पे भी फजी लॉजिक यूज करते हैं. फजी लॉजिक बहुत पुराना भी है और काफी लेटेस्ट भी है, अभी भी उसमें काफी मॉडिफिकेशन चल रहा है. तो जैसे मैंने बताया था कि मेरे पास डेटा नहीं है, मैं अपना लॉजिक के हिसाब से रूल्स बनाऊंगा कि अगर मेरा टेम्परेचर इतना है, ह्यूमिड इतना है तो लोड क्या होगा, विंड एनर्जी इतना है तो लोड क्या होगा. तो मैं एक ग्रुप बना दूंगा कि टेम्परेचर इज लो एंड ह्यूमिड इज मीडियम, देन देयर इज अ दिस विल बी अ लोड समथिंग लाइक दैट. तो फजीफिकेशन हो गया, फिर डीफजीफिकेशन, सेट ऑफ रूल्स बना के हम बनाते हैं विदाउट डेटा. ओनली द थिंग्स विच वी रिक्वायर मिनिमम वैल्यू ऑफ डेटा एंड मैक्सिमम वैल्यू ऑफ डेटा. हाँ, डिफरेंट ट्रांसफर फंक्शंस हैं, जैसे ये स्टेटिस्टिक्स है ना, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन एंड ऑल दिस थिंग. आप डेटा को कैसे डिस्ट्रीब्यूट करोगे, डेट इज एक्चुअली मेंबरशिप फंक्शंस बोलते हैं उसको. तो मैटलैब में 11 मेंबरशिप फंक्शंस हैं. मतलब मेंबरशिप फंक्शंस क्या होता है, जैसे एक सिंपल सा, मैं आपको पता है कि नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, राइट? यू नो डैट व्हाट इज द नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन? नहीं पता? नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन ऐसे करके होता है, ठीक है ना. ये जो पॉइंट है यहाँ पे मीन वैल्यू होता है, ठीक है, एंड इधर जो होता है वो स्टैंडर्ड डेविएशन होता है. तो ये क्या बता रहा है कि आपका जो डेटा है ऐसा है कि एक वो इंक्रीज हो रहा है फिर डिक्रीज हो रहा है. तो ये इसको बोलते हैं नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन, गॉसियन फंक्शन. तो इसी तरह फजी लॉजिक में जैसे ह्यूमिड की बात करें तो डेटा इंक्रीज भी होता है, डिक्रीज भी होता है ना. ह्यूमिड सुबह ह्यूमिड आपका आई थिंक रहेगा ज्यादा, फिर जब धूप आएगा तो कम होगा, शाम को बढ़ जाएगा. तो दिस इज अ काइंड ऑफ दिस काइंड ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन. तो उस टाइप का जो मैटला, जैसे फजी लॉजिक में एक ट्रिग्नोमेट्री, ये ट्रेपेजियम भी है, ट्रायंगल भी है मेंबरशिप फंक्शन. तो मैक्सिमम आपके प्रॉब्लम ट्रायंगल में ही सॉल्व हो जाता है, ट्रायंगल में ऐसे जाता है. मतलब क्या करते हैं कि मेरा डेटा ओरिजिनल है ना, हम इससे स्केलिंग कर देते हैं तो ऑटोमेटिक हो जाता है. तो सबसे बेस्ट है ये गॉसियन भी है उसमें, अगर मेरा डेटा इस टाइप का है तो हम गॉसियन भी यूज कर सकते हैं. थोड़ा सा बता दीजिए. थोड़ा सा मैं बता दूंगा, तो आपको कुछ करना नहीं है. आप तो ऐप से भी यूज कर सकते हो या ऐसे भी आप कर सकते हो विदाउट ऐप राइटिंग, यू कैन राइट अ कोड आल्सो. ओके, देन वी विल मीट टुमारो. लेट मी स्टॉप दैट रिकॉर्डिंग.